मोहम्मद कलीम कारीगर क़िरअत-ए कलाम पाक की सआदत हासिल कर रहे थे। बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वाले वसल्लम में नात शरीफ का नजराने अकीदत पेश करने के लिए मैं दावत दूंगा। गुलबर्गा ज़िला वक्फ मशावरती कमेटी के साबिक चेयरमैन मुमताज नाथ खान जनाब अलहाज असद अली अंसारी साहब से इत्तमास है कि वो बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वाले वसल्लम में नात शरीफ का नजराने अकीदत पेश करने की सआदत हासिल करें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। पर हूँ गरीब बेनिवाज़,
भुला दो, अब मुझे दूरी है कैसी ताब क्या, आखा क्या मुझे है करम, सो दो जिगर की लज्जते, दिल की तड़प ये चाहते, सोचो जिगर की लज्जते, दिल की तड़प ये चाहते, दिल की तड़प ये चाहते, तालिब असद है दीद का, दिल का देखिए है हालात का, आखा का मुझ पे है करम, मेरी भलात क्या, मैं क्या मेरा वजूद क्या, मैं क्या मेरी दुसात क्या, जनाब अलहाज आसिफ अली अंसारी साहब, काफी अफसर सदर नशीन जिला वक्फ मुशावरती कमेटी गुलबर्गा बारगाह सलाम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में नाज़िक का नज़राना अकीदत पेश करने की सादत कर रहे थे। एक और नाथ खान जनाब साजिद अली निज़ामी अलाज साजिद अली निज़ामी से गुजारिश है कि वो नाथ शरीफ कराने की सादत कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। बारगाह सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मां नाथ शरीफ ये शेर पेश करने के बाद हासिल करा हूं। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, सुभान अल्लाह दुनिया के हमारा मेरे को याद है, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते ही वही उन्हें सरकार बुलाते हैं, दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है, दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है, जहाँ पर रात दिन मौला तेरी रहमत बरसती है, कुव्वते इश्क से हर हर पस को वादा कर दे, शहर में इसमें मुहम्मद से जाला कर दे, नाथ नाथ कहना चाहे हर सारे खराब तो जो चाहूँगा ऐसे मंगल वाले मंगल दुआ करना, जब वक्ते न जाए दीदार अदा करना, ऐसे मंगल वाले मंगल नबी है दिल बड़ा मसरूर है, ईद मीलादुन नबी है दिल बड़ा
جس طرف جو نور ہے تو اس طرف جو نور ہے تو اس طرف بھی نور ہے اس طرف جو نور ہے تو اس طرف بھی نور ذرہ سب جہاں کا نور سے معمور ہے آمینہ تجھ کو مبارک شاہ کی میلاد ہو آمینہ تجھ کو مبارک شاہ کی میلاد ہو روبل کے سب گھرانا نور محمد ساجد جان جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نعت شریف کا نذرانہ مطلب دیکھ رہے تھے. معزز حاضرین کرام، مرکزی سیرت کمیٹی ضلع گلبرگہ کے زیر اہتمام 41ویں جلوس میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے کامیاب انعقاد کے بعد 41ویں جلسہ سیرت النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس وقت میدان حکومت میں منعقد ہے. یہ جلسہ تقدس مآب حضرت الحاج ڈاکٹر سید شاہ یسوع دراز خسرو حسینی صاحب قبلہ سجادہ نشین بارگاہ بندہ نواز کی زیر سرپرستی منعقد کیا گیا ہے، اور اس جلسے کے بانی ہیں مرحوم شاید ڈاکٹر الحاج قبل الاسلام کا ثابت وزیر. آج اس مقدس جلسے کی نگرانی کر رہے ہیں قائد محترم جناب الحاج عبد الاسلام صاحب کے برادر پر جناب الحاج انور الحق مودی سیٹھ صاحب. جلسہ سیرت النبی کی ایک طویل تاریخ ہے، اس میں میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اس جلسے کے سب سے پہلے جو صدر استقبالیہ تھے وہ جناب قیصر محمود منیار صاحب سابق میئر تھے. انہوں نے اپنی حیات میں اس مقدس جلسے میں بارہا خطبہ استقبالیہ کو پیش کیا. اس کے بعد جناب ڈاکٹر اصغر چلبن صاحب صدر استقبالیہ کی حیثیت سے خطبہ استقبالیہ کو پیش کرتے رہے. آج کے جلسے میں پہلی بار قائد محترم جناب الحاج قمر الاسلام صاحب کے فرزند جناب مراد الاسلام صاحب نائب صدر مرکزی سیرت کمیٹی خطبہ استقبالیہ پیش کرنے جا رہے ہیں. میں آپ تمام حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ ان کی بھرپور حوصلہ افزائی فرمائیں. جناب مراد الاسلام صاحب خطبہ استقبالیہ پیش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جامعہ حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ مرکزی سیرت کمیٹی ضلع گلبرگہ کے زیر اہتمام سے 41واں جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کامیاب انعقاد عمل میں آیا ہے، جس کے لیے میں محترم محترمہ کنیز فاطمہ صاحبہ رکن اسمبلی گلبرگہ شمال کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، جنہوں نے جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کامیاب بنانے کے لیے ممکن تعاون فرمایا اور مرحوم قائد قمر الاسلام صاحب کی کمی کو محسوس ہونے نہیں دیا. ساتھ ہی مرکزی سیرت کمیٹی کے تمام ذمہ داروں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کامیاب انعقاد کے لیے شب روز جد و جہد کی. میں ان نوجوانوں کا باتوں کو شکریہ کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے نہایت جستجو اور جذبے کے ساتھ جھانکیوں کی تیاری کی، محلوں میں، گلیوں میں اور چوراہوں میں کی سجاوٹ کی. میں تقدس مآب حضرت الحاج ڈاکٹر سید شاہ یسوع دراز خسرو حسینی صاحب فردوس سجادہ نشین نسرین ناشین درگاہ حضرت خواجہ بندہ نواز کا بطور شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ نے جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی کو قبول فرمایا، اور قائد محترم اعلیٰ قبر الاسلام صاحب کے بعد گلبرگہ میں احتیاط کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کی مسائی لائق ستائش رہی ہے. گلبرگہ میں جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز میرے والد الحاج قمر الاسلام صاحب کی
ذرا قیادت میں 1981 میں ہوا ملی اتحاد کو عظیم الشان مظاہرے اور مسلمانوں کے یوم میلاد کی روح سے واقف کرنے والا جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آغاز کی بنیادی مقصد تھا۔ الحاج فضل الاسلام صاحب مسلمان کے ماں بہن اتحاد کے زبردست حامی تھے اور انہوں نے تمام زندگی میں مسلمانوں کی ماں بہن کھلنے کی بنیاد پر اتحاد کو بنائے رکھا۔ الحاج فضل الاسلام صاحب نے جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے مسلمانوں میں اتحاد فرمایا، وہیں جوبرگاہ میں امن اور ہندو کی ایک جہاد کی بنایا رکھا کے لیے ایسا ماحول پیدا کیا کہ غیر مسلمان برادران کی جانب سے جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا جانے لگا۔ الحاج فضل الاسلام صاحب نے سیکولر منچ تشکیل دی جس کی جانب سے بازار کے چوک پر ہر سال جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا جاتا۔ غیر مسلمان، مسلم مذہبی سربراہان، سماجی مسلمین اور سیاسی قائدین سیکولر منچ کے اسٹیج پر سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیام کو پیش کرتے ہیں۔ جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و شوکت میں ہر سال اضافہ ہو رہا ہے۔ دوپہرگاہ کے جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شہرت پورے ہندوستان میں پہنچ چکی ہے۔ جلوس کے ساتھ ہی ساتھ الحاج فضل الاسلام صاحب نے جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی آغاز فرمایا جو پچھلے 40 سال سے کامیابی کے ساتھ منعقد ہو رہا ہے۔ جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ حکومت کے میدان میں پہنچنے کے بعد جلسہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقررین کے انتخاب میں بالکل مسلکی نظریے کو اختیار فرمایا۔ اس طرح تمام مسلک کے فرمایا اکابرین جلسے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں مخاطب کرتے رہے۔ وزیر حاضرین، پوری انسانی تاریخ میں کوئی ایسی شخصیت نہیں ملتی جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے برکت انسانی دنیا پر واسطہ اثرات ڈالے ہوں۔ سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہم سب کے لیے بہترین نمونہ عمل موجود ہے۔ ہمیں نہ صرف سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع کے ذریعے اپنی زندگیوں کا سنوارنا ہے بلکہ دیے قرآن بن کر قرآن و سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیام کو پیش کرنا ہے۔ یہ وہ عظیم ذمہ داری ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آخری حج کے موقع پر دیے گئے خطبے میں امت مسلمہ کو سونپی ہے۔ عیسائی مصنف نے دنیا کے سب بہترین شخصیت میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے مقام پر بحقیقت ثابت کر دیا کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سب سے بڑھ کر بہترین سیرت کوئی نہیں ہے اور آپ کے علاوہ کوئی ذات قابل اتباع کے لائق نہیں ہے۔ بالشبہ قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوائے مبارک کو اسوائے حسن قرار دیا۔ آخر میں جامعہ برادران اسلام کو جس نے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور بانی جلوس جناب فضل الاسلام صاحب کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کی حیثیت سے جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائیں اور درجہ بلند عطا فرمائیں۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ جناب فراز الاسلام صاحب نائب صدر مرکزی سیرت کمیٹی ضلع گلبرگہ استقبالیہ پیش کر رہے تھے۔ میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہاں اس وقت شہ نشین پر سجادگان میں حضرت سید شاہ حیدر پاشا قادری سجاد نشین نیلنگا شریف رونق افروز ہیں، انہی کے ساتھ جناب الحاج الیاس سیٹ صاحب سابق چیئرمین یعنی کے آر ٹی سی، جناب مظہر جناب عالم خان صاحب سابق چیئرمین کرناٹکا ٹوریزم کارپوریشن اور ان کے علاوہ دیگر معززین اور علماء اکرام موجود ہیں، جناب نگران کار جلسہ جناب الحاج انور الحق صاحب موتی سے آپ سے ایک 5 منٹ کے لیے اظہار خیال کرنے کی انہوں نے خواہش ظاہر کی ہے، تو میں ان سے التماس کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور آپ تمام حضرات کو مخاطب۔ تشریف فرما سجاد خان چیئرمین اور تمام مہمان خصوصی حاضرین جلسہ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ 41واں
میلادالنبی کا جلسہ جس کو آپ کے قائد محترم مرحوم الحاج قابل السلام صاحب نے آج سے 40 سال پہلے جو اس سب سے لالی پرچم کو لہرایا تھا, اس پرچم کی جو خوبیاں اور جو یہ متحدہ عوام کی جو جوش اور خروش ہے, آج مسلم چوک پہ مجھے ایسا نظر آ رہا تھا کہ سمندر میں کوئی طوفان اٹھا ہوا ہے, ہر ایک لہر اس سے زیادہ اوپر آ رہی ہے, یہ میں محسوس کر رہا تھا. اور بعض کی جو افراتفری یا اس کا بے چینی کا ماحول تھا, اس سال اتنا ماحول دیکھنے میں نہیں آیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگ خمر الاسلام خمر الاسلام بول رہے ہیں. خمر الاسلام حقیقت میں یہ جتنے لوگ ہیں, جتنے عوام ہیں, جتنے امت محمدی ہیں, جتنے عاشق رسول ہیں, جتنے غلام مصطفیٰ ہیں, وہ سب خمر الاسلام ہیں. صرف یہ قائد محترم خمر الاسلام نہیں ہے, صرف قائد محترم خمر الاسلام نہیں ہے. اب آپ کو اور ایک چیز بتاتا چلوں, 1983 سے 85 تک آپ کے قائد محترم خمر الاسلام اسمبلی میں نہیں تھے, مگر آپ کے قائد نے اس جلسے کو اور آپ کے رمضان کے عید مبارک کی افطار پارٹیوں کو ان 5 سالوں میں کبھی بھی کینسل نہیں کری. یہ جب تھام لیے تھے تو میں سمجھتا ہوں میرے نزدیک یہ 5 سال اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتا تھا اپنے عاشق رسول کو, کہ اپنے عاشق رسول کو کہ یہ صحیح اترتا ہے, یہ صحیح ثابت عاشق رسول ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. خمر الاسلام نے وہ 5 سال میں وہ پورے کے پورے جلوس اسی شدت کے ساتھ, اسی اعتماد کے ساتھ, اسی جذبے کے ساتھ نکالتے رہے اور افطار کراتے رہے. یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس کی ادائیں پسند آئی اور لوگ جو ہے ان کے ساتھ جمتے رہے, اور جب بھی موقع آیا انہوں نے لبیک کہا, خمر الاسلام کے ساتھ شانہ بشانہ چلنے لگے. خمر الاسلام کی طاقت تھی تو عوام تھی, عوام تھے تو خمر الاسلام تھے, نہیں تو خمر الاسلام کچھ بھی نہیں تھے. خمر الاسلام کے لیے عوام تھی اور عوام کے لیے خمر الاسلام تھی. جب بھی کوئی امت کا مسئلہ آتا یا کوئی بھی مسئلہ آتا, وہ اپنے نزدیک کبھی بھی اسمبلی یا پارلیمنٹ کو اہمیت نہیں دیے. اپنے مذہب کے واسطے, اپنے قوم کے واسطے انہوں نے بہت بہتر کام کیے. اتنے ہی دو الفاظ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں. آج کے جلسے کے میزبان مقرر ممتاز مفکر اسلام جناب ڈاکٹر محمد حبیب الرحمان صاحب سے میں التماس کروں گا کہ وہ خطاب فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وخاتم النبیین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد, قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید, ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد
محترم صدر جلسہ، نگران جلسہ، جلسہ سیرت النبی، میراث النبی کے اس موقع پر اور ڈائس پر براجمان یوم ملت حاضرین، آج کے اس موقع پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چند باتیں، چند خاص خصوصیات آپ کے سامنے رکھوں گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ حضور کی بعثت سے بہت پہلے، ہزاروں برس پہلے، تقریباً 2000 سال پہلے، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دعا کی، جو میں نے ابھی پڑھی ہے، سورہ بقرہ میں آئی ہے پہلے پاری کے آخری حصے میں۔ اس میں یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ، اے رب کائنات، ان لوگوں میں ایک رسول مبعوث کیجیے، انہیں میں سے جو ان کو تیری آیات تلاوت کرے، ان کو کتاب کی تعلیم دے، ان کو حکمت کی تعلیم دے اور ان کا تزکیہ کرے۔ میرا شبہ آپ انتہائی عزیز اور حضرات گرامی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں یہ جو آیت ہے، یہی آیت قرآن پاک میں 4 مقامات پر آئی ہے، سورہ بقرہ میں اور ایک جگہ آئی ہے۔ راستہ ہے، کیا راستہ ہے؟ ادعو الی اللہ، میں لوگوں کی طرف بلا، اللہ کی طرف بلاتا ہوں، علی بصیرت، یہ خاص بات نوٹ کر لیجیے گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا یہ خاص پہلو، علی بصیرت، بصیرت بہت ضروری ہے۔ بصیرت آتی ہے علم سے، تجربے سے، مشاہدے سے، غور اور فکر سے۔ بصیرت کے ساتھ میں دعوت دیتا ہوں اللہ کی طرف، انا و من تبعنی، میں اور میرے اتباع کرنے والے۔ تو یہ دعوت دین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا کام رہا ہے، جبکہ دنیا اللہ سے غافل تھی، دنیا نہیں جانتی تھی کہ اللہ کی عبادت کیسے کی جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں کس لیے بھیجا اور کیا اس کا انجام ہونے والا ہے؟ حضرات گرامی، اگر آج کے ماحول کو ہم پیش نظر رکھیں، آج جو ہندوستان کے اندر اسلام اور مسلمانوں پر طرح طرح کے ظلم ہو رہے ہیں، اور خاص طور سے یہ بڑھ کر کے، اب تک تو ہوتا یہ تھا کہ مسلمانوں پر ظلم ہو رہا تھا، اب اسلام پر حملے ہو رہے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے بارے میں خوبصورت انداز میں رکھا جائے، یہ بہت ضروری ہے، تعارف کرایا جائے، انہیں بتایا جائے، ان سے ملاقاتیں کی جائیں، انہیں کتابیں دی جائیں، ان سے گفتگو کی جائے، تاکہ نبی محترم آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ان کا ذہن صاف ہو، اور اگر ان کے تعلق سے صاف ہوگا تو اسلام کے تعلق سے بھی ان کا ذہن بالکل صاف ہو جائے۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے جو دنیا میں بھیجا ہے، پہلا کام یہی رہا، جیسے میں نے کہا، اس کو بار بار قرآن نے ریپیٹ کیا ہے مختلف مقامات پر۔ ایک اور مقام پہ سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یا ایہا النبی، حضور کو مخاطب کر کے کہا ہے، اے نبی، انا ارسلنا، کا ہم نے بھیجا ہے آپ کو، آپ کو بھیجا ہے، کیا بنا کر کے بھیجا ہے؟ شاہدوں و مبشروں و نذیروں، تین باتیں، شاہد بنا کر، ریپرزنٹیٹیو بنا کر، کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کا، اس کے فرمان کی اطاعت کرنے والا میں جو دعوت دے رہا ہوں اللہ کی طرف، سب سے پہلے میں اس پر عمل کرنے والا ہوں، شاہدوں و مبشروں و نذیروں۔ اس کے بعد جو بات کہی گئی ہے، وداعیا الی اللہ، بھی کی زنی
اللہ کی طرف بلانے والا اس کے حکم سے. تو یہ دعوت دین یا دعوت لوگوں کے سامنے رکھنا, ظاہر ہے کہ غیر مسلموں کے سامنے دعوت رکھنی ہے, مسلمانوں کی اصلاح کرنی ہے, مسلمانوں کو بھی دعوت اس انداز میں دینی ہے کہ مسلمانوں کی جو اندر گمراہیاں آ گئی ہیں, جو طرح طرح کے مصرفانہ رسوم و رواج آ گئے ہیں, ان سے ان کو پاک کیا جائے, جو زکی ان کو پاک کیا جائے. حضرات گرامی, یہ سیرت کا جو معاملہ ہے اللہ کی دین کی طرف دعوت دینے کا, حضور کا پہلا کام رہا ہے, پورے وقت کی زندگی اس پر گواہ ہے. وقت کے بعد آپ مدینہ گئے تو وہاں پر اللہ کے رسول نے پھر دین کو قائم کیا اور پھر سارے احکامات قرآن کے مدینے میں آئے. مکے میں صرف دعوت رہی ہے اور دعوت کے سلسلے میں صبر رہا ہے اور کچھ اخلاقی اور جو عام معروف چیزیں ہیں اس کا حکم دیا گیا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت کے سلسلے میں اولین اہمیت بنا کر کے بھیجا ہے, اس میں یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کچھ خصوصیات کی تھی جس کو لے کر کے اللہ کے رسول لوگوں کے سامنے آئے. یہ خصوصیات جو اللہ کے رسول کی ہے, جس کو قرآن نے بیان کیا ہے, ہمارے اندر بھی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہ آپ ان لوگوں کے درمیان بڑے نرم, یہ نرم ہونا اللہ کے رسول کی سیرت میں سے ہے, سیرت میں سے ہے نرم ہونا. یہ اگر ہمارے اندر آ جائے, ہماری گفتگو نرم ہو, ہمارے معاملات نرم ہو, اور ہمارے جو گھر کے معاملات ہیں, باہر کے معاملات ہیں, اس میں اگر نرمی رہے تو جھگڑے بھی نہ ہو اور بات آسانی سے لوگوں کے سامنے رکھی جا سکے. لنت لہم, ان کے یہ دکھ بہت ہی نرم. آپ دیکھیں گھر کے اندر ساس اور بہو کے جھگڑے عام ہوتے ہیں, ساس اور بہو کے, یہاں ذرا سا دونوں بھی نرمی اختیار کر لیں تو جھگڑے ختم ہو جائیں. حضور کی سیرت کا یہ پہلو اگر ہمارے سامنے رہے گا تو گھر کے اندر چین اور سکون رہے گا. ایسے ہی باہر بھی تجارت کر رہے ہیں آپ, تاجر ہیں آپ, گاہک کے ساتھ آپ نرم رویہ اختیار کریں گے تو آپ کی تجارت بڑھے گی. حضور کی یہ جو صفت ہے لنت لہم, بہت اہم, بہت نرم ہے. اگر آپ ان کو ترش زبان ہوتے, غلیظ القلب اور سنگدل ہوتے تو یہ لوگ آپ کے پاس سے چھٹ جاتے, ہٹ جاتے تھے. جو صحابہ کرام آپ کے جان نثاران آپ کے اطراف میں موجود ہیں اور آپ کے ایک اشارے پہ مطلب دینے کے آپ کچھ کہیں وہ کریں, یہاں تک کہ جان دینے کے لیے تیار ہیں, یہ سب چھڑ جاتے اگر آپ کے اندر یہ دو باتیں ہوتی کہ آپ کی زبان سخت ہوتی, ترش ہوتی, اور آپ کا دل سنگ دل ہوتا تو پھر یہ لوگ ہٹ جاتے. کتنی اہم بات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اپنے اندر پیدا کریں آج کے دور میں بہت ضروری ہے. یہ لے کر کے آپ غیر مسلموں میں جائیں گے اور انہیں دعوت دیں گے تو ضرور اس کا اثر ہوگا. اور ایک بات جو سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے بالکل آخر میں کہی ہے, آخری آیت کے پہلی آیت ہے کہ وقت جا تم رسول من انفسکم, تمہارے درمیان رسول آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم, تمہارے درمیان رسول آ گئے, من انفسکم عزیز علیہ ما علیتم, یہ ہے وہ اللہ کے رسول کی صفت جو آج میرے اندر بھی ہونا چاہیے اور آپ کے اندر بھی ہونا چاہیے. اللہ کے رسول کو مسلمانوں یا لوگوں کو جو چیز نقصان پہنچانے والی ہوتی ہے, تکلیف دینے والی ہوتی ہے, اللہ کے رسول جب وہ جانتے ہیں, سنتے ہیں, معلوم ہوتا ہے تو ان کے دل میں بڑی تکلیف ہوتی ہے, شاپ گزرتی ہے. تو یہ جو جذبے اندرون ہیں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ نے قرآن پاک میں اس کو بیان کر کے ہمارے سامنے رکھ دیا ہے.
کہ امت مسلمہ کا ہر فرد اس کے اندر یہ جذبہ ہونا چاہیے, تڑپ اٹھے وہ, چاہے مسلمانوں پر چاہے اسلام پر کوئی تکلیف آ رہی ہے, کوئی مصیبت آ رہی ہے, تو آپ کا دل بے چین ہوتا ہے. عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم, ایک دوسری صفت, وہ حریص ہیں آپ کے لیے, حریص ہر گناہ کے سے بچانے کے لیے, ہر ثواب کا کام بتانے کے لیے اللہ کے رسول حریص ہیں. تھوڑا سا بھی اگر کسی میں نیکی ہے کسی کام میں, اللہ کے رسول نے اس کو بتا دیا, کہا کہ راہ چلتے ہوئے راستے میں اگر کنکر پتھر کاٹا کچھ بھی آتا ہے جو راہگیر کو تکلیف دے سکتا ہے اس کو ہٹا دے. یہ بھی چھوٹی چھوٹی نیکیاں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی, اور بڑی سے بڑی نیکی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. اس کے لیے جو لفظ اللہ تعالیٰ نے اختیار کیا ہے, دیا ہے قرآن پاک میں, حریص علیکم, تمہارے لیے حریص ہے. وبالمؤمنین رؤوف رحیم, اور مومنین کے لیے بڑے مشفق اور بڑے جو ہے رحم کرنے والے. حضور کی پوری زندگی آپ دیکھیں گے تو ان صفات سے بھری ہوئی ہے. یہ صفات اگر ہیں دائی کے اندر تو ظاہر ہے کہ اس کا اثر ہوگا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی صفات کے ساتھ اللہ کے دین کی دعوت بھی دی, اللہ کے دین کے لیے ہجرت بھی کی, اللہ کے دین کو قائم بھی کیا. آج امت مسلمہ ہند اس بڑے ہی سنگین دور سے گزر رہی ہے. ہندوستان ہی نہیں پوری دنیا کے اندر اسلام اور مسلمانوں پر تاوڑ توڑ حملے ہو رہے ہیں. ایسے میں اس بات کی شدید ضرورت ہے کہ میں اور آپ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے گئے اس مشن کے لوگوں کو دعوت دیں, لوگوں کو سمجھائیں. جب ہم جاتے ہیں غیر مسلموں کے پاس, ان سے گفتگو کرتے ہیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان سے کہتے ہیں, تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں آج تک نہیں معلوم تھا کہ محمد ایسے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم آج کے اس دور میں دعوت دیں اور یہ کام کریں گے, لوگوں کے ذہن بنانے کا کام کریں گے, انشاءاللہ وہ جو خطرات منڈا رہے نا, ایسا ہوگا ویسا ہوگا, یہ کیا جائے گا وہ کیا جائے گا, انشاءاللہ انہی کے ہاتھوں ختم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ میرے اور آپ کے آقا دار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کہ یہ جو چار پہلو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں وہ میرے اندر آئیں, وہ آپ کے اندر آئیں. نمبر ایک, آپ نرم دل ہوں, نرم ہو. نمبر دو, آپ کے اندر تڑپ ہو کہ مسلمانوں کو یا اسلام کے بارے میں کوئی نقصان دہ چیز ہو تو آپ کا دل تڑپ اٹھے, بے چینی ہو, راتوں کی نیند غائب ہو جائے, اللہ کے حضور جھک جائے. اور نمبر تین یہ کہ لوگوں کو نیک کام بتلانے کے لیے, برائی سے ہٹانے کے لیے جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حریص تھے, میں اور آپ بھی حریص بن جائیں, اور کوئی موقع نہ چھوڑے جس میں آپ نیک کام کر سکتے ہو, نیکی کی طرف بلا سکتے ہو, لوگوں کو نیک کام کی ترغیب دے سکتے ہو. اور کوئی معاملہ یا کوئی لمحہ ایسا نہ ہونا چاہیے, ایسا موقع آئے آپ کے ہاتھ میں تو برائی سے بچانے کے لیے زبان طاقت جو ہو سکتا ہے استعمال کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس موقع پر مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ڈاکٹر حبیب الرحمان صاحب خطاب فرما رہے تھے, معزز مشائخین علماء کرام اور قائدین کی دلخوشی کی جائے گی. صدر استقبالیہ جناب فضل فراز الاسلام صاحب, نائب صدر مرکزی سیرت کمیٹی ضلع گلبرگہ, سب سے پہلے حضرت سید شاہ حیدر پاشا قادری سجادہ نشین نلندہ شریف مہاراشٹر کی شال پوشی اور دلخوشی کریں گے. جناب فراز الاسلام آج کے مہمان وائز
अतीब अहले सुन्नत मौलाना अब्दुल कदीर नजमी अशरफी साहब मुबल्लिग सुन्नी दावत इस्लामी गुलबर्गा की शाम खोशी और गुलपोशी करेंगे। जनाब अनवरुल हक मोती शेख साहब आज के एक मेज़बान मुकर्रर मौलाना अब्दुल हकीम विकार अशरफी साहब की गुलपोशी और शाम खोशी करेंगे। जनाब अफजाल महमूद साहब जनाब आलम खान साहब की शालकोशी और गुलपोशी करें। जनाब मोहम्मद नज़ीर उस्ताद दिमापुरी साहब जनाब डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल साहब नायब सदर मरकज़ी सीरत कमेटी जिला गुलबर्गा और साबिक चेयरमैन कूड़ा की शालकोशी और गुलपोशी करें। जनाब मोहम्मद उस्मान अली गुत्तेदार साहब जनाब अलहाज इलियास शेख साहब साबिक चेयरमैन यानी कि आरटीसी गुलबर्गा की गुलपोशी और शालपोशी करें। जनाब मोहम्मद शफी गुत्तेदार साहब जनाब इंजीनियर अब्दुल माजिद प्यारे साहब साबिक चेयरमैन जिला वक्फ मशावरती कमेटी की गुलपोशी और शालपोशी करें। जनाब मोहम्मद सोहेल हमारे एक और मेज़बान मुखरिर जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल हमीद अकबर साहब की गुलपोशी और शालपोशी करें। जनाब मोहम्मद सोहेल जनाब मोहम्मद जैद साहब आज के मुमताज नाथ खान अलहाज सैयद तैयब अली अकबी साहब की गुलपोशी। जनाब मोहम्मद अब्दुलरहीम साहब नायब सदर मरकजी सीरत कमेटी जिला गुलबर्गा जनाब अलहाज इंजीनियर सैयद सकी सरमद साहब की गुलपोशी और शालपोशी। जनाब अब्दुल कदीर चोंगे साहब निगरान जलसा आज जनाब अनवरुल हक मोती शेख साहब की गुलपोशी और शालपोशी। जनाब रिजवान सिद्दीकी साहब हमारे मुमताज नाथ खान जनाब अलहाज असद अली अंसारी साहब की गुलपोशी करें। जनाब अफजाल महमूद साहब आज के जलसे के कारी कुरान मोहम्मद कलीम कारीगर की गुलपोशी करेंगे। जनाब अब्दुल कदीर चोंगे नायब सदर मरकजी सीरत कमेटी जिला गुलबर्गा जनाब फराजुल इस्लाम सदर इस्तकबालिया की गुलपोशी और शालपोशी करेंगे। जनाब मोहम्मद उस्मान अली गुत्तेदार साहब मुमताज नाथ खान साजिद अली निजामी की गुलपोशी करें।
जनाब नजमुल इस्लाम अहमद मौलाना सादिक अली नक्शबंदी साहब मुमताज नाथ खान की चालपोशी और गुलपोशी करें। मुमताज नाथ खान कुशीलान नाथ खान जनाब अलहाज सैयद तैयब अली याकूबी साहब से मैं गुजारिश करता हूं कि वो बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में नात शरीफ का नजराने अकीदत पेश करें। जनाब अफजल महमूद साहब जनाब मुबशिर मनियार फरजंद कैसर महमूद मनियार साहब की गुरपोशी करें। सीरत कमेटी के कारकुनान से गुजारिश है कि जो झांकियां अब गुंबद के सामने से गुजर रही हैं उनका माइक सेट बंद करा दें। सीरत कमेटी के जो कारकुनान अब गुंबद के बाहर खड़े हुए हैं उनसे मैं गुजारिश करता हूं कि वो झांकियों के माइक सेट बंद करवा दें। जनाब जनाब अब्दुल कदीर साहब जनाब अब्दुलरहीम मिर्ची सेठ की गुरपोशी करें। जनाब अफजाल महमूद नजमुल इस्लाम महमूद की गुरपोशी और चालपोशी करें। जनाब अब्दुल कदीर साहब मरकजी सीरत कमेटी जिला गुलबर्गा के जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद उस्मान अली गुलजार साहब की गुलपोशी। जनाब अलहाज सैयद तैयब अली याकूबी साहब बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में नात शरीफ का नजराने अकीदत पेश करें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی نعت شریف کے کچھ اشعار پیش کرنے کی اجازت حاصل کر رہا ہوں۔ Yeah.
जब जाग आगे जब जाग आगे सब हम मेज़बान मुकर्रर मौलाना अब्दुल हकीम विकार अशरफी साहब से कि वो आए और जलसे से खिताब फरमाए। मौलाना अब्दुल हकीम विकार अशरफी साहब सामने से थोड़ा नहीं आता कैमरे में।
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفينا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا وغياثنا ومعيننا ومغيثنا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق أرسله أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد ملك بر رؤوف ورب حليم أدب داهي تيري آسما أدب شنا منتر أدب داهي تيري آسما أدب شنا منتر نفت دون تردى من آيات جنائي دو بايتي ديلا ومصطفى برسا قيل شراك دي هماؤس اگر بہو نرسی دی تمام بول حفیظ ہزار بار بشو جب دہن دے اس کو گلاب انہوں دے نامے تو گفتن تمام بے عدبیس از حسن ملیح خود شورے با جہاں کر دی از حسن ملیح خود شورے با جہاں کر دی ہر تخبی و بسم اللہ مصروف فغاں کر دی بے جرم و خطا خطرہ از نیازِ بھتا کر دی خود دے گے صدی پر من نامِ دگرہ کر دی نسیمہ جانبِ بتہا گزر کو نسیمہ جانبِ بتہا گزر کو زہوالم محمد را قبر کن زہوالم محمد را قبر کن فبرئی جانِ مستاقم درانجا فدائے روضہِ خیر البشر کن اور گلبرگہ کی افواج کو معلوم ہے کہ وقار اشرف کی قبرستان میں تقریر نہیں کرتا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن میلاد النبی کیونکہ ہم زندہ ہمارا ولی زندہ ہمارا نبی زندہ ہمارا خدا زندہ تو اسی لیے یہ زندوں کا مجمع ہے مردہ تو کہیں اور ہوا کرتے ہیں مشرف گھر کے شد جامید لطفہ آخر لگتا ہے سمجھ گئے مشرف گھر کے شد جامید لطفہ خدا کا یہ کلام مارے دیگر کو نعمت بھارتا جسم دو دیشان گیا نعمتیں ہمارا نبی زندہ اور جس آیت کو میں نے موضوع گفتگو قرار دیا ہے تھوڑی ہی دیر میں اٹھ پاؤں گا کیونکہ نقیب جلسہ نے کہا ہے ذرا سنبھل کے کیونکہ سب لوگ میں چاکلیٹ رکھ کے تقریر کرتے ہیں تم بچن رکھ کے کرتے ہیں ایک ہنگامہ معاشرہ ہو تو اس کو بھولے سینکڑوں باتوں کا لہر رکھ کے خیال آتا ہے نعمتِ برق کا جسم دو دیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی نہ جاتی ہو کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا آج لے ان کی پناہ آج لے ان کی پناہ آج مدد مان ان سے پھر نہ مانے گے قیامت میں اگر مان گیا اگر سے سلسلہ ہے کیونکہ آدھا گھنٹہ تو صرف پشان میں نکل جاتا میرا اصل سے سلسلہ ہے شاید میرے جرم پہ حق کا کہ میں مجرم ہی صحیح پر نام لیوا ہوں محمد کا کہ میں مجرم ہی صحیح اصل سے ہمارا نبی
40 سال کے بعد نبوت لے کر نہیں آیا. اس وقت نبی تھا جب ابھی وقت نہیں بنا تھا. ہمارا نبی اس وقت نبی تھا جب نہ دن تھا نہ رات تھی, نہ کتا تھا نہ گدھا تھا. دکان چلتے رہنا وہ لہو باقی نہیں ہے, دلوں میں آرزو باقی نہیں ہے, نماز و روزہ حج و زکات یہ سب باقی ہے, تو باقی نہیں. ادن سے سلسلہ ہے کیف میرے جرم بے حد کا کہ میں مجرم ہی صحیح پر نام لیوا ہوں محمد کا, بجالا ہر نبی نے آ کے دلیا ان کی آمد کا. جن کی آمد کا ہم جشن منا رہے ہیں, جن کی آمد کا تذکرہ کر رہے ہیں, جن کی آمد کا جلوس نکال رہے ہیں, کئی لوگوں کے سینوں پہ سانپ لوٹ گئے. ارے گلبرگہ میں احسان ہے مرحوم قبول اسلام کا. قبل الاسلام کا احسان ہے 79 میں جلوس نکالا جو قیامت تک باقی رہے گا. سب ان سے چلنے والوں کے کل ہو گئے. چلا ابھی تیل رکھنا دیا میں اور تیل ملتا ہے غوث و خواجہ کی نگاہ میں, کبھی تیرا دیا روشن ہوگا ورنہ جلسے سے غائب ہوگا. نچے آگ لگا دوں گا شیانے کو نمن تنہا بنی حبیب الرحمان آپ نے شکایت کو لیا تھا اسی کو میں نے پکڑا ہے. اب جب تک بولوں گا نہیں چھوڑوں گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. بجایا ہر نبی نے آ کے دنگا ان کی آمد کا, ظہور دو جہاں ایک پیش کیما تھا محمد کا, خطا ابلیس کی بھی, خطا ابلیس کی بھی, مثل آدم معاف ہو جاتی اگر وہ ہو کے نادم واسطہ دیتا محمد کا, اگر وہ ہو کے نادم واسطہ دیتا محمد کا, کرے گا حشر میں سایہ سیاہ کاران امت کا, کرے گا حشر میں سایہ سیاہ کاران امت پر. اسی پائز اٹھا رکھا ہے حق نے سایہ محمد کا. انڈیا سے ایک ساتھ چلا جو سنائے تھا دودھ کی کپ چاہ ہمیں یوسف کے طرف ہو کر اگر وہ دیکھ پاتی چہرے زیبا محمد کا, اگر وہ دیکھ پاتی چہرے زیبا محمد کا. اگر پردے پہ پردہ ہو تو کہیے کیا نظر آئے, اگر جلوے میں جلوہ روشنی میں روشنی, جیسا ادھر کی فوکس ادھر کی فوکس, اب دونوں فوکس کی روشنی کو اس کے اندر نہیں جلوہ کہتے اجالے کو لائٹ کو روشنی کو. اگر جلوے میں جلوہ ہو تو کہیے کیا نظر آئے, اگر شیشے میں شیشہ ہو تو کہیے کیا نظر آئے, اگر سائے میں سایہ ہو, اگر سائے میں سایہ ہو تو کہیے کیا نظر آئے. سائے کے سائے میں تھا سایہ محمد کا, خدا نے دیکھنے کو مل جاتا ہے محمد, خدا نے دیکھنے کو رکھ لیا سایہ محمد کا. غالب غالب سنائے خواجہ بایزدان گذاشتے کار ذات پاک مرتبہ دانی محمد است جل لگا کر ایک مرتبہ بس تکبیر گل گئے گلشن گئے جنگلی چھتورے
चीज मत करना, दस पे आ जाना। आस्थाने से आप बंदी हो वही आ जाना। क्यों? औरों को जो मिला है मुकद्दर से मिला है, हमको तो मुकद्दर भी तेरे दर से मिला है। हमको तो मुकद्दर भी तेरे दर से मिला है। या यूहन्नबी यू इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नदीरा। अब सीधे सीधे तर्जमा थोड़ी देर किताब, उसके बाद फिर अरे गैब की खबरें बताने वाले नबी का तर्जमा उठा के देखो, मिसबाहुल लुगत तो अरबी लुगत है, अरबी डिक्शनरी है, तो तर्जमा सीधा सीधा किया जाए। या यूहन्नबी यू एक गैब की खबर देने वाले, इन्ना अरसलनाका बेशक हमने तुझे भेजा। डाउट मत कर, शक मत कर, हमने तुझे भेजा क्या बनाकर, शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा, शाहिद बनाकर भेजा। शाहिद के माने गवाह, गवाह किसकी गवाही, गवाह कहते हैं गवाही देने वाला, किसकी गवाही, आपको शाहिद बनाकर भेजा, गवाह बनाकर भेजा, किसका गवाह, किसकी गवाही, किसकी शहादा। कभी सोचा, कभी गौर किया, कभी ख्याल किया, अल्लाह अकबर। आइए, जिसका आप मेलाद मना रहे हैं वो रसूल आजम ताहा वो यासी अनीसे पे कसा चार हजार तदमन्ना मालिक हफ्ता आसमा नादिश हर दो जहां सैयाह लमका रहमत लिल आलमी मोहिबुल फकराई वल गुरबाई वल मसाकी सैयद सकल है नबी हरमाई इमाम खिबलत है वसीलती नफी ताराई साहब खाब खौत है महबूब रबुल मशरिकैन वल मगरिबैन जद्दिल हसन वल हुसैन रहमत आलम नूर मुजस्सम ताले अलबो अजम मालिक हिल्लो हराम आखाए नामदार शहनशाह दी बखार मदनी ताजदार दोनों आलम के मालिक व मुख्तार सैयद अबरार व खियार हुजूर अहमद मुजतबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ए अल्लाह किसका गवाह बना कर भेजा। इंसानों का, पहाड़ों का, दरिया का और जो दाहिर हो उसकी शहादत नहीं, जो जिंदा ये मायक है सब गवाह है, ये मायक है, ये टेबल है सब गवाह है, ये हजरत जनाब अनवरुल हक मोदी सेठ है, कमरुल इस्लाम साहब के बड़े भाई, किसका गवाह, किसका शाहिद, वो तवज्जो, वो जो छुपी हुई है, वो जो छुपी हुई है गैब में है, कमाल में है, पोशीदा है, उसका गवाह बना कर भेजा। चाचा है जन्नत दो दख मनाए का जिन्नत अर्श कुर्सी सलाम लाओ, ये सब मखलूक है ना, ये सब मखलूक है, तवज्जो, बहुत बड़ी बात करनी है, ये सब मखलूक है और मुस्तफा को मखलूक का गवाह बनाकर नहीं भेजा, बल्कि खुदा ने खुदा अपना गवाह बनाकर, अपना गवाह, अपना गवाह। बताओ मुसलमानों, ये तैयारी बंदा नमाज में रहने वालों, ये खमरुल इस्लाम को इंतकाल के बाद भी खारिज मानने वाले, अरे गुलबर्गा जी हम वफादार है, वफादार अब अगर अगर कोई आकर छिलका ये कहे मिलाद मनाना कहाँ है, झंडे लगाना कहाँ है।
نافذ گواہی پر ہو اتنا یقین شریعت میں عورت کی گواہی ناقص ہے. آپ گواہی دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر ہے. مولانا ہاں سب مبلغ ہیں اور یہ مبلغ ہے, تبلیغ کرنے والا ہے, دین پھیلانے والا ہے, مصطفیٰ کی بات پہنچانے والا ہے, نبی کا غلام ہے, نبی کا پیارا ہے, نبی کا چہیتا ہے, نبی کا لاڈلا ہے. اور جو نبی کا پیارا ہے, جو نبی کا ماننے والا ہے, وہی تو جشن میلاد مناتا ہے. ہر ایک کے مقدر میں بولی آتا ہے میلاد منانا ہے. یہ ہمارا مقدر ہے. کیوں کہ میلاد منانا فرشتوں کی سنت ہے, میلاد منانا انبیاء کی سنت ہے, میلاد منانا صحابہ کی سنت ہے, میلاد منانا اولیاء کی سنت ہے, اور میلاد منانا خود مصطفیٰ کی سنت ہے اور خدا کی سنت ہے. خدا کی سنت ہے. جو مائک کا آواز کم کرے گا جب تک نبی کے غدار کو کھپاؤں گا نہیں جاتا بھی نہیں. اس لیے کہ میرے سینے میں جو دم ہے یہ محمد کا کرم ہے, میرے سینے میں جو دم ہے عبد الماجد پیارے, میرے سینے میں جو دم ہے یہ محمد کا کرم ہے, زندگی کا جو بھرم ہے یہ محمد کا کرم ہے, جس کے صدقے میں ملی آدم و حوا کو بقا, خالق کل کی قسم ہے یہ محمد کا کرم ہے. نعرے نبوت میں یہ جھوم کے کہتے تھے قدیر, آج جو مثلے ارم ہے یہ محمد کا کرم ہے. خاک طیبہ تیری عظمت پہ فلک کہتا ہے, جو تیرا جاہو حشم ہے یہ محمد کا کرم ہے. تو میلاد النبی منانا خدا کی سنت ہے. بغل بجاتا ہوا ایک آیا کہاں ہے, ارے بیٹا آنکھ والے تیری جوبن کا تماشا دیکھے, دیدائے کور کو کیا ہے نظر کیا دیکھے, آنکھ والوں کو دکھتا ہے اور آنکھ اسی کو ملتی ہے جو مصطفیٰ کا غلام ہے, مصطفیٰ کا چاہنے والا ہے, مصطفیٰ سے محبت کرنے والا ہے. بارہ ربیع الاول ایک میلادی, بارہ ربیع الاول آج کا دن ایک میلادی, 20 اپریل 571 عیسوی پیر کا دن, صبح صادق صبح صادق صبح صادق, رات جا رہی تھی دن آ رہا تھا, اندھیرا چھٹ رہا تھا اجالا آ رہا تھا, جہاں تاریخ تھا ظلمت کدا تھا سخت کالا تھا, کوئی پردے سے کیا نکلا کے گھر گھر میں اجالا تھا, رات جا رہی تھی دن آ رہا تھا. اس طریقے سے یہ رات یہ دن یہ دونوں جہاں ملتے ہیں وہاں مصطفیٰ تشریف لائے, تاکہ نہ رات کو شکایت رہے نہ دن کو شکایت رہے, دونوں بھی رحمت سے مالا مال ہو جائے. تو اللہ نے ہرا جھنڈا تھا جو آخر وقت تک ساتھ دیا. حمد الاسلام تل بدلتے رہے مگر عاشقوں کا دل نہیں بدل سکا, تل بدلتے رہے, پورے تلم کو تلتل میں ڈالا مگر نبی کی عظمت کا نعرہ لگایا, لفاظ کا نعرہ لگایا, نعرہ رسالت لگایا. اور اس وقت 39 سال 39 ایئر لوگوں کے منہ میں دہی جم گیا, اب بولنے لگی. ارے اس وقت دو شیر تھے, ایک حمد الاسلام ایک وقار اشرفی, ایک دنیت کا شیر ایک سیاست کا شیر ایک گیا, اب ایک تو ہے. کمال بتا لو ہم والوں کو موتا ہمارے کو کاٹتا, ہم والوں سے ہماری حالت بری ہے.
बासियाती आदमी है, मुस्लिम चौक पे जो हरकत मचाता है, आए अच्छे अच्छे लीडर मसाने कमजोर हो जाते हैं। तीन डंडे दो, 70,000 मलाइका के जुलूस के साथ निकल अरे तकबीर अरे रिसालत सत्तर हजार अब तो मैं एक घंटे को मैं छोड़ता कसर निकाल लगा तो सरकार की मेहनत है, फसल में मिलेंगे सबको। आपको उठने के लिए तैयार है, मुझे हाथ उठा के बता दो, नसीबे कोई घर को जाएगा, अरे खुदा की कसम हम घर को जा जाए, मदीने वाला आज मैदान में आ गया है। तो जिसकी महफिल होती है वो महफिल में जरूर आते हैं, कोई माने या ना माने हमको क्या, जिसकी महफिल। अच्छा अभी मैं रुका हुआ हूँ झंडों के पास। अल्लाह फराज को सरफराज करे, मोदी की तरह चमकाता रहे। हमारे पास तो अल्फाज अदब के साथ खेलते एक्सेप्ट मी। किसी पानी की जरूरत है, मोदी ने मुझे इजाजत दे दी है। तो मैं जांच कर रहा था, तीन झंडे जिब्रील अलैहिस्सलाम से खुदा ने कहा जन्नत में जाओ तीन झंडे लेना, समझो क्योंकि मैं हंसते हुए में अच्छी बात रख देता हूँ और लोग वो खासा बहुत हंसाते। अभी आज तो हंसने ही का दिन है, एक ही रोया था बाबा। एक ही रोया था, ताजुब मत करना, अगर उसके भांजे भतीजे दुनिया में आकर रो रहे हैं तो कोई ताजुब नहीं। इसलिए सब हंसने वाले जन्नती है, सब हंसने वाले, इसीलिए मुस्तफा की नजर में होना नजर मोहम्मद में होना, सिर्फ नाम रखने से काम नहीं चलेगा। नछेड़ा के लगा दूंगा आशियाने को, तीन झंडे लो, 70,000 मलाइका का जुलूस। ये खमरुल इस्लाम को मालूम था, 1450 बरस के बाद खमर को मालूम हुआ कि जुलूस निकालना ये खमर की आदत नहीं है, मलाइका की सुन्नत है। निकाला 70,000 मलाइका लेके निकले। अल्लाह ने फरमाया जिब्रील एक झंडा मशरिक के किनारे लगाना, एक झंडा मगरिब के किनारे, ये मशरिक वो मगरिब उसके किनारे एंड इधर एंड उधर एंड लगाना, दो झंडे गए। अब एक झंडा बचा, मौला ये कहाँ लगाऊं, बोले काबे की छत पे लगाना। कहाँ लगाना, काबे की छत पर ये झंडा लगाना। अब पूछो खुदा से, हे अल्लाह जिब्रील से क्यों कहा कि मशरिक के किनारे एक झंडा मगरिब के किनारे एक झंडा, बात क्या है? तो परवरदिगार ने फरमाया वकार अशरफी नहीं जानता, जहां तक झंडा होगा वहां तक हुकूमत होगी। नहीं, कश्मीर के आगे बॉर्डर है हमारी हिंदुस्तान की, हमारा झंडा रहता तिरंगा है ना, लग जाओ पाकिस्तान में लगो। उधर का झंडा लगो, इधर लगो है ना, सरदार थे बॉर्डर, जहां तक हुकूमत का बॉर्डर है
वहां पर झंडे लगाए जाएंगे। पता चला कि इंडिया की हुकूमत कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक है पूरे झंडे लगाए गए हैं। अल्लाह ने बताया ए जिब्राइल मेरे महबूब की हुकूमत मशरिक से लेकर मगरिब तक है और काबे पे झंडा लगा दे ताकि दुनिया को पता चल जाए कि काबे को पास करने वाला आ रहा है, काबे को आजमत देने वाला आ रहा है, काबे को मकाम देने वाला आ रहा है, काबे को रिफात देने वाला आ रहा है। और खुदा ने फरमाया ये तीन झंडे तेरे हाथ में है, ये झंडा मेरे हाथ में है। अल्लाह ने भी झंडा दिया हाँ, और वो महशर में नबी को अता करेगा, उसका नाम है लिवाइल हम्द। इसे क्या मालूम, अबे जिसके पास झंडा रहता है उन्हें झंडा लगाता है। नबी से मोहब्बत करो, खूब जश्न मिलाद मनाओ, झंडे लगाओ, खाने पकाओ, मिठाइयाँ बांटो, एक दूसरे को मुबारकबाद दो, इसलिए कि ईद उल फितर ईद उल दुहा के अफजल ईद मिलाद है। सच बताना शबे खदर सब मनाते नहीं, इधर वाला भी उधर वाला भी उधर वाला इधर वाला भी दाएं भी बाएं भी ऊपर भी नीचे भी सब मना रहे शबे खदर। मक्का में मदीना में गुलबरगा में बनारस में यूपी में बिहार में बम्बई में सब मना रहे हैं। पूछो से अबे शबे खदर क्यों मना रहा, बोले इसमें कुरान नाजिल हुआ, कुरान नाजिल हुआ। आयत पढ़ के सुना दिया, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुन मिन अल्फ शहर। बेशक हमने कुरान को शबे क़द्र में उतारा, तुमने क्या जाना कि शबे क़द्र क्या है, शबे क़द्र हजार महीनों से अफजल है। सच बताना गुलबर्गा के गंजों मुसलमानों, ए बंदा नमाज के चाहने वालों, ए गौसे आदम की अकीदत रखने वालों, ए गौस की जानवी करने वालों, ए फातिहा नज़्र नियाज करने वालों, ए नबी पे सलाम पढ़ने वालों, ए जश्न मीलाद मनाने वालों, ईमानदारी से बताना, दयानंदारी से बताना, जरा इत्मीनान से बताना। नबी का मिलाद मना रहे हो, कुरान शबे खद्र में उतरा नाजिल हुआ वो रात हजार महीनों से अफजल। अगर ये महबूब न होता तो कुरान कहां नाजिल होता, और खुदा का इरशाद नबी की ज़बान लौला का लमा खलक़तुल अफलाका वल अर्ज़, ए हबीब मैं तुझे पैदा न करता तो ज़मीन व आसमान को न बनाता। सबके में मुस्तफ़ा के जारी है ता क़यामत, ईद उल दुहा के खुरमा ईद उल फितर के सदक़े। एक वाकया सुनाता हूँ आपका इश्क ताज़ा हो जाएगा उसी में। या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा व बाशिरन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजन मुनीरा की तफसीर हो जाएगी। और मैं अपना भी वक्त अब्दुल कदीर नजमी को देता हूँ। एक वाकया जिसके अंदर तमाम चीजें हैं, जिसमें इश्क भी है, तवस्सुल भी है, मोहब्बत भी है, इल्मे गैब भी है, इख्तियार भी है, सारी चीजें एक ही बाकी है। और ये तमाम को मानने वाला ही जन्नत भी है। हाँ, तबीयत का मानना शरीयत का छोड़ना ये हिमाकत है ना। मक्के में मुस्तफा जाने रहमत ने 40 साल की उम्र रहमत में ऐलान नबुवत किया। ये अताए नबुवत नहीं थी, ये क्या था, ऐलान अता। तो उस वक्त हजरत जाबिर ने फरमाया, हजरत जाबिर ने कहा या रसूल अल्लाह आप पर नबुवत कब वाजिब हुई, कब वाजिब, ये नहीं कहा कब मिली, कब दी गई, कब अता हुई, ये नहीं कहा, वाजिब कहा। डॉक्टर अब्दुल हमीद अकबर बैठे हैं, इनसे पूछिएगा। फराजुल इस्लाम साहब तवज्जो, वाजिब का माना है लाजिम, वाजिब का क्या माना है लाजिम। लाजिम किसे कहते हैं बता दो, सूरज के लिए हरारत लाजिम, बोले गर्मी
तपिश नादिम कोई बोले आसमान वाला ठंडे दिन बोले कोई सूरज के लिए हलालत लाजिम चांद के लिए चांदनी लाजिम फूल के लिए खुशबू लाजिम बगैर खुशबू के फूल नहीं ऐसा बोले मुझे बता कागज का होता है अरे ये तेरी भूल है वो फूल नहीं है फूल हो तो खुशबू होती है खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज के फूलों से बाबा उसके वास्ते बोलते ही दिल लगा को किताब पढ़ा तो सीने में जाती है थूक लगा को पढ़ा तो लाइब्रेरी के सीने में जाती है जरा किताब सही पढ़ना बाबा समझ में आ रहा है ना तो इसीलिए पूरी तवज्जो बराके की तरफ मारो फूल के लिए खुशबू लाजिम लाजिम बगैर खुशबू के फूल नहीं बगैर चमक के हीरा नहीं बगैर चमक के मोती नहीं बगैर हरारत के सूरज नहीं तो इसीलिए हजरत जाबिर ने क्या कहा या रसूल अल्लाह आपके नबुवत कब लाजिम हुई सरकारे मदीना ने फरमाया ए जाबिर मैं उस वक्त नबी था जब हजरत आदम मिट्टी और पानी के दरमियान थे अभी आदम तैयार नहीं हुए थे अनासिर अरबा की तरकीब नहीं हुई थी हवा मिट्टी आग पानी को नहीं मंगाया गया था नहीं गूंदा गया था आदम को नहीं बनाया गया था उस वक्त मेरे आका नबी थे नबुवत के लिए बशरियत लाजिम नहीं नबुवत के लिए नबी होने के लिए बशर होना लाजिम नहीं हाँ हाँ बंदों की हिदायत के लिए बशरियत जरूरी है बंदों की हिदायत हमारा नबी हमारा आका बंदों की हिदायत के लिए लिबास बशरी में चलबदल हुआ लिबास बशरी में चलबदल हुआ तो 40 साल की उम्र में अल्लाह के रसूल ने ऐलान नबुव्वत फरमाया मैं अल्लाह का नबी हूँ मक्के में शुरू हुआ जैसा गुलबर्गे में परसों हुआ था एक साहब बोले तैयू करना भाई इतना ये कौन है बोले मेरा बेटा साहब को पूछा मैं क्या मस्जिद भाई क्या फना साहब मुस्लिम चौक पे हमारे नहीं तो वही धरते अल्लाह उम्र दराज करे इंतकाल हो गया तो बीच में डालना उसे भी है उसे पास हुए फराज भी कह सकते हैं मगर मिर्चिया देखो मैं तो लगा को छोड़ता है भाग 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 तो साहब को बुलाया इधर आ गए बोले कौन है बोले मेरा बेटा है बोला कहीं में पढ़ रहा है बोले पीयू में पढ़ रहा है पीयू में अच्छा पी के नहीं पढ़ रहा पीयू में पढ़ रहा है तो मैं उनको बोला क्या साहब आपकी सूरत बंदर की सी है बच्चा गर्म हुआ मेरे अब्बा को बंदर है आज तक अम्मी नहीं बोले तुम्हें कैसा बोले गरम हो गया अब बच्चे से पूछो अरे तू गरम क्यों हुआ बोले मेरे बाप की तौहीन किया मेरे बाप की बेअदबी किया मेरे बाप की जो है अपने बाप को जलील किया मेरे बाप की सूरत को बंदर किसी कहा बंदर सूरत कैसी कहा तो अब बिना तस्वीर वो बिना तमसील समझिएगा एक बाप को उसके बेटे के सामने बंदर से तस्वीर दी जाए तो बेटा गरम हो जाए एक नबी के मेलाद को एक नबी की मेलाद को अगर ईसाइयों से तकबीर की जाए तो आज ही गर्म होता है अरे तकबीर हमारे जिस्म में यकीनन हमारे बाप का खून है मगर ये खून को अजमत हरारत गर्मी मिली है तो बंदा नवाज की चौखट से मिली है जान मांगो तो जान देते तो मान दे दे
جشن میلاد النبی حضور کی آمد فیضان بندہ نواز پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے اس لیے کہ آقا دیکھ رہے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن میلاد رسول کی آمد آقا کی آمد نبی نے اعلان فرمایا تو مکہ میں بڑے بڑے بابا تندن آ رہے تھے اور کسی کی نہیں چلی کیا کیا جاہلوں کے باپ نے جسے مکہ والے ابو الحکم کہتے تھے نبی نے بھی کہا ابو جہل کا ابو جہل ابو جہل ابو کے معنی باپ جہل جہالت سے ابو جہل جاہلوں کا باپ اسے کیا دیا حبیب کو خط لکھا جو یمن میں رہتے تھے بڑا مؤثر آدمی تھا بڑا اثر والا آدمی تھا خطابت میں اثر تھا زبان میں اثر تھا فصاحت لسانی تھی عرب پر پوری کرامت کے ساتھ کلام کرتا تھا پورے اوتان کے ساتھ پورے اسناف کے ساتھ خطاب کرتا تھا کہا فوراً مکہ میں ایک نے نبوت کا اعلان کیا ہے اپنی طور خطابت سے معاذ اللہ اس کی نبوت کو جھوٹی قرار دے حبیب دوست کی دعوت کو لبئی بولا یمن سے نکلا مکہ پہنچا ابو جہل کے گھر آیا ملاقات ہوئی شیخ ہیں ہوا ہاتھ ملایا گیا دبایا گیا اکثر وہ دبا کے ملا ابھی جان دبانا ہے وہاں نہیں دباتا باہر دباتا ملایا دبایا ابو جہل سے یمانی نے متوجہ ہو یہ ایک ہی واقعہ اس کے بعد میری تقریر ختم کون ہے وہ جس نے نبوت کا اعلان کیا ہے بولے اطمینان کیجیے نہیں میں اس سے ملنا چاہتا ہوں میں اس سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں ابو جہل حبیب یمانی کو لیا چلا چلا مسجد نبوی مسجد مکہ کے قریب لے گیا کعبۃ اللہ کے قریب لے گیا آقا ادھر سے آ رہے تھے بتایا وہی ہے محمد بن عبداللہ وہی ہے جس نے نبوت کا اعلان کیا ہے اللہ کے رسول وہاں صحابہ کے ساتھ بیٹھ گئے یہ جب تک وہاں پہنچا حبیب یمانی پہنچا کفر کی حالت میں ہے کفر کی حالت میں حبیب یمانی کفر کی حالت میں ہے پہنچا پہنچ کر آقا سے مخاطب ہوا کہا کیا آپ اللہ کے رسول آئے کیا آپ اللہ کے نبی آئے اللہ کے رسول نے کہا ہمارے آقا نے کہا ہم اللہ کے نبی ہیں ہاں ہم اللہ کے رسول ہیں حبیب یمانی نے کہا اگر آپ اللہ کے رسول ہیں اللہ کے نبی ہیں میری دو شرط ہے میری دو شرط ہے بولے کیا شرط ہے بولے پہلی شرط یہ ہے یہ چودھویں کا چاند جو پورے آب و تاب کے ساتھ فلک پہ چمک رہا ہے آسمان پہ چمک رہا ہے اس کے اس کا اختیار چلتا ہے یہ جانتا تھا حبیب اس لیے آسمان کی بات کیا پہلے چاند کو دو ٹکڑے کرو اللہ کے رسول نے فرمایا ٹھیک ہے دوسری شرط یہ حبیب تیری دوسری شرط کیا ہے بولے پہلے پوری کرو اس کے بعد بتا دو ایک شرط پہلے پوری کرنا اس کے بعد دوسری بتا دو اللہ کے رسول نے صحابہ سے فرمایا چلو جبل ابو خبیث پہ چلو پہاڑ پہ خبیث کے پہاڑ پہ چلو چلے اللہ کے رسول نے انگلی کا اشارہ کیا انگلی کا ایسا نہیں کہ پوری قوت لگا دے تو دھنوش ٹوٹے ایسا نہیں کیا ایسا نہیں کیا ایسا نہیں کیا خالی انگلی کا اشارہ اور جان بھی منتظر تھا آج غلامی کا موقع مل گیا ہے آج خدمت کا موقع مل گیا ہے ادھر آقا نے اشارہ کیا آدھا ادھر گرا آدھا ادھر جان جو ٹکڑے ہوا آدھا ادھر اشارہ کیا جڑ گیا بال نظر نہیں آتا شگاف نظر نہیں آتا جڑ گیا اور دیکھا حبیب یمانی قدموں میں کلمہ پڑھا داخل اسلام ہو گئے حضرت حبیب یمانی اسلام میں داخل ہو گئے نبی کے عاشق ہو گئے مومن صادق ہو گئے صحابی ہو گئے
हो गए, अल्लाह के रसूल ने उठाया, कलेजे से लगाया, उसके बाद फरमाया हबीब तेरी दूसरी शर्त क्या है? खेली तो हो गई ना, तवज्जो ये गुलबर्गा वालों, तवज्जो ये जन्नती जमात, तवज्जो ये नबी के गुलाम, तवज्जो मुस्तफा ने कहा ये हबीब तेरी दूसरी शर्त क्या है? हजरत हबीब यमानी ने कहा या रसूल अल्लाह मुझसे ज्यादा आप बेहतर जानते हैं, कुफ्र की हालत में थे तो दो शर्त लेकर आए, कुफ्र की हालत में पता चला जो काफिर होता है उन्हें दलील पूछता है, ये कहा है बताओ, वो कहा है बताओ, ये लाइटिंग डालना कहा है बताओ, ये फाटा दिलाना कहा है बताओ, ये झंडे लगाना कहा है बताओ, है ये कुफ्र का मिजाज है, कुफ्र का आए दो शर्त लेकर, इस्लाम कबूल किया, नबी के गुलाम हो गए, तो क्या फरमाया ये हबीब तेरी दूसरी शर्त? बोले या रसूल अल्लाह मुझसे ज्यादा आप बेहतर जानते हैं, पता चला कि ईमान वाले की बोली है नबी को इल्मे गैब है कहना, नबी को इल्मे गैब है कहना, ये ईमान वाले की बोली है, नबी को इल्मे गैब नहीं, पीछे की खबर नहीं, नीचे की खबर नहीं, अबे जो पर्दों में छुपा है उसकी खबर नबी दे रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है कोई माबूद अल्लाह के सिवा, जरा सोच जरा गौर कर, हबीब यमानी ने कहा या रसूल अल्लाह मुझसे ज्यादा आप बेहतर जानते हैं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया ए हबीब यमन में तेरी बेटी है, यकदूती बेटी है, बड़ी हसीन है, बड़ी जमील है, बड़ी खूबसूरत है, मगर वो आँख की अंधी है, कान की बहरी है, ज़बान की गूंगी है, हाथ की लूली है, पैर की लंगड़ी है, और इस वक्त जो तू छोड़ के आया है वो बिस्तरे मर्ग पर है, मौत के बिस्तर पे है, आलम सकरात में है, मौत के करीब है, नज़ा की कैफियत में है, ए हबीब तू उसे सेहतयाब देखना चाहता है ना, उसे तंदुरुस्त देखना चाहता है ना, उसे उम्र दराज देखना चाहता है ना, तेरी यकदूती बेटी है, तेरी हसीन बेटी है, तेरी प्यारी बेटी है, तेरी खुर्रतुल आइन है, तेरे कलेजे का टुकड़ा है, उसे अच्छे देखना चाहता है, उसे अच्छी देखना चाहता है, चला जा मकान चला जा। हजरत हबीब यमानी बड़ी खुशी के साथ रक्स करते हुए नमी तानम के आखिर चूं तबे दी तार मी रक्सम, मगर ना तम पाई दोखे के पेछे यार मी रक्सम, तू आखा की क्या पहले तमाचा, उदे मन ले दी मना बिस्मिल के तेरे खंजरे उखार मी रक्सम, रक्स करते हुए हजरत हबीब यमानी यमन की तरफ जा रहे हैं, मक्का से यमन का पैदल रास्ता एक महीने का है, यमन पहुंचे दस्तक दिया, दरवाजा बंद था, दस्तक दिया, दरवाजा खुला, क्या देखते हैं कि बेटी ठहरी हुई है, दरवाजा खोल दिया है, बाप को देखते ही सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम अब्बा जान, कान की भी अच्छी है, जबान की भी अच्छी है, हाथ की भी अच्छी है, पैर की भी अच्छी है, सेहत याब हो चुकी है, मौत के बिस्तर से उठ चुकी है, कामिल सेहतमंद है, अखिया भी है, सामे है, सब कुछ है, खरीब हो गई, बाप की आंखों से हबीब जमानी की आंखों से आंसू के खतरात मोती बनकर टपकने लगे, बेटी के माथे को चूमा, फरमाया बेटी मैं तो तुझे मौत के आदम में छोड़ गया था, बिस्तर मर्ग पर छोड़ गया था, न तू उठ सकती थी, न बैठ सकती थी, न पकड़ सकती थी, न देख सकती थी, न सुन सकती थी, न बोल सकती थी, बेटी ये तेरा हाल कैसे हो गया, तुझसे हथियार कैसे हो गई, बेटी ने रोते हुए बाप को जवाब दिया, अबू जान एक रात एक नूरानी शक्ल वाले मेरे कमरे में दाखिल हो गए और मेरे जिस्म पर हाथ फिराया, मैं सेहतयाब हो गई, मेरे जिस्म पर हाथ फिराया, वही मक्का का मक्का शाम दो टुकड़े एक नूरानी शक्ल वाले रात के हिस्से में मेरे कमरे में दाखिल हो गए, नूरानी शक्ल वाले आए, मेरे जिस्म पे हाथ फिराया और मैं सेहत याब हो गई, अखियारी हो गई, कान की अच्छी हो गई, जिस्म में ताकत आई, कुव्वत आई, अबू जान उस नूरानी शक्ल वाले ने कहा बेटी तेरा बाप मक्के में मुसलमान हो रहा है, तू यमन में मुसलमान हो जा, तेरा बाप
मक्के में मुसलमान हो रहा है, तू यमन में मुसलमान हो जा। मेरा आखा एक बार बाप को मक्के में कलमा पढ़ा रहा है, यमन में बेटी को शफा देकर यमन में कलमा पढ़ा रहा है। यह हमारा नबी है, यह सियाल वाला है। आज एक गुलबर्गा वालों मत समझना मुस्तफा मदीने में है, खुदा की कसम आज मुस्तफा हमारे मदीने में है। वाहिल्लाह हिदायतुल्ला साहिब कादरी क़िबला सज्जादा नशीन उमली मोहल्ला की, जनाब अब्दुल क़दीर चोंगे साहब दिलकोशी और चालकोशी कर रहे हैं। मैं जनाब इंजीनियर सैयद सफ़ी सरमद साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो नात शरीफ पेश करने की सआदत हासिल फरमाएँ। उसके बाद खतीब अहले सुन्नत मौलाना अब्दुल क़दीर नजमी अशरफी साहब मुबल्लिग़ सुन्नी दावत इस्लामी मुंबई का खिताब होगा। तमाम हज़रात से गुजारिश है कि जलसा गाह में तशरीफ़ रखें। जिस्म नहीं एक का सा
अदा करना चाहूँगा कि हमारे मेज़बान मुखर्रिर की हैसियत से वो यहाँ मौजूद है, उन्होंने अपना वक्त भी मौलाना को दिया। मौलाना अब्दुल कदीर नजमी अशरफी साहब, सुन्नी मुबल्लिग दावत इस्लामी मुंबई, आप अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
मैं फिर सलाम करता हूँ इस उम्मीद से कि आप बेदारी का सबूत देते हुए जवाब देंगे, इसलिए कि ये जिंदा दिल रखने वालों की महफिल है। मैं फिर सलाम करता हूँ। आका अली सलातो सलाम इरशाद फरमाते हैं अपने सहाबा से, उस वक्त तक तुम में से कोई जन्नत में ना जाएगा जब तक आपस में एक दूसरे से मोहब्बत ना करें। क्या मैं वो नुस्खा ना बताऊं कि उस पर अमल करो तो मोहब्बत पैदा हो? साहब ने अर्ज की, आका बताइए, इनायत फरमाइए। तो आका ने फरमाया, अफशुस सलाम बैनकुम, अपने दरमियान सलाम को आम करो। तो सलाम की आदत डालें, जब कोई सलाम करे हसर अंदाज में जवाब दें। तो मैं फिर इस उम्मीद में सलाम करता हूँ कि आप बेदारी का सबूत देते हुए जवाब देंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिही व असहाबिही तय्यबीन ताहिरीन, अम्मा बाद। فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم। आइए सबसे पहले हम और आप मिलकर हुजूर रहमत आलम नूर मुजस्सम फख्र आदम व बनी आदम अरवाह नाफिदा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसपना में जिस तरह से पढ़ाऊं उस तरह से दुरूद सलाम का नजराना पेश करें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह, वअला आलिका व असहाबिका या नूरल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। किसी आशिक ने माह रबीउल नूर की इस चहल पहल को देखकर क्या ही खूब कहा, निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईद रबीउल अव्वल, निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदे रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये माह रबीउल नूर की इस चहल पहल को, इस रोशनी को, इन तैयारियों को देखकर उस आशिक ने पुकारा कि इस रबीउल अव्वल की खुशियों पर हमारी तमाम ईदें कुर्बान हो जाएं। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, इसलिए कि अगर आज की ये ईद ना होती तो ना ईदुल फितर होती, ना ईदुल अदहा होती। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह का बेपनाह करोड़ों एहसान हम पर कि रब ने हमको उसके महबूब की उम्मत में पैदा फरमाया। कुरान मुकद्दस में रब इरशाद फरमाता है, लकद मन्नल्लाहु अलल मोमिनीना इद बअथा फीहिम रसूला, हमने मोमिनों पर एहसान कर दिया कि उनके दरमियान एक अजमत वाले रसूल को भेज दिया। अल्लाहु अकबर, आज रबीउल नूर का दिन, 12 रबीउल नूर का दिन, रबीउल अव्वल का दिन, ईद मीलाद का दिन, आज हम खुशियां मना रहे हैं। हम आका की मीलाद की महफिल सजा रहे हैं, आका की यामत का जश्न मना रहे हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आका की आमद का जश्न मनाना ये कोई बिदअत या आज कल का सिस्टम नहीं है, ये कोई ईसाइयों का तरीका नहीं है, बल्कि आका की आमद का जश्न मनाना ये कोई आज कल से नहीं, ये 100-200 साल से नहीं, बल्कि आका का मीलाद मनाना ये तो उस जमाने से चल रहा है कि जब रुए जमीन पर कुछ भी ना था, उस जमाने से हो रहा है कि जब जमीन पर कोई मौजूद ना था। अल्लाहु अकबर। आइए आपको समझाता चलूं कि मिलाद का माना क्या होता है। मिलाद का माना होता है पैदाइश, बर्थ। क्या माना होता है? पैदाइश। मिलाद मनाना, हम मिलाद के दिनों में आका की आमद का जश्न मनाते,
आका की आमद पर खुशियां मनाते, आका की आमद का चर्चा करते, आका के कमालात का जिक्र करते, आका के खसाइस का जिक्र करते, आका की खूबियों का जिक्र करते। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो कुरान मुकद्दस में एक नहीं कई मकाम पर रब ने फरमाया कि मैंने महबूब को दुनिया में भेजा, यानी महबूब के दुनिया में आने का जिक्र कुरान में रब ने कई मकाम पर फरमाया कि कहीं रब फरमाता है खुदा की तरफ से रोशन दलील आई, कहीं रब फरमाता है नूर आया, कहीं रसूल आया, कहीं रहमत बना करके भेजा। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, रब ने उस वक्त अपने महबूब का मिलाद बनाया जब दुनिया बसी भी ना थी, अभी आलम अरबा में तमाम अंबिया की रूहें थी, तमाम अंबिया की रूहों को रब ने जमा फरमाया, तमाम अंबिया की रूहों को रब ने फरमाया ऐ नबियों सुनो, यके बाद दिगरे मैं तुम्हें दुनिया में भेजूंगा, मैं तुम्हें दुनिया में एक बाद दिगरे भेजूंगा, लेकिन एक जमाना ऐसा भी आएगा कि मेरे महबूब को दुनिया में भेजूंगा। अगर तुम में से किसी को वो जमाना मिले तो कुरान ने वादा लिया, रब ने वादा लिया, रब ने कहा लतुमिनुन्ना भी वलतंसुरुन्ना, कि वादा करो कि तुम मेरे महबूब पर ईमान भी लाओगे, तुम मेरे महबूब का साथ भी दोगे। तमाम अरबाह ने कहा, नबियों की तमाम रूहों ने कहा, अकररना मेरे मौला हम वादा करते हैं, हम इकरार करते हैं, अगर जमानाए महबूबे खुदा मिला हम ईमान भी लाएंगे और हम साथ भी देंगे महबूब का। अल्लाहु अकबर। हर नबी पर लाजिम था कि अपनी कौम के दरमियान ये बताता कि आने वाला एक जमाना आएगा, रसूले खुदा दुनिया में आएंगे, महबूबे खुदा दुनिया में आएंगे, अगर तुमको जमाना मिले तो ईमान मुस्तफा पे ले आना, तुम मुस्तफा का साथ देना। अल्लाहु अकबर। अभी जनाबे आदम दुनिया में आए हैं और नबी दुनिया में आना बाकी है। हजरत फरमाया गया कि जब हजरत आदम अली सलाम दुनिया में तशरीफ लाए, अल्लाहु अकबर, अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमा फरमाते हैं कि जब हजरत आदम अली सलाम दुनिया में आए, उनके हाथ में बहुत सारी छड़ी देकर के भेजा गया। वो छड़ियों का कहना ये था, यानी उसका मकसद ये था कि जितनी छड़ी हजरत आदम अली सलाम के साथ भेजी गई है उतने अंबिया दुनिया में आने वाले हैं, तो उनको पता था कि कितने नबी दुनिया में आने वाले। गिनती का मज़दिक्र नहीं है कि छड़ियां कितनी थी, लेकिन उनको छड़ियां उनके पास थी कि इतने नबी दुनिया में तशरीफ लाएंगे। अब देखने में समझ में आता है कि आखिरी नबी तो बहुत जमाने बाद आएंगे, लेकिन उस जमाने में भी जनाबे आदम दुनिया में आए हैं और अपनी कौम के दरमियान नबी की आमद का जिक्र कर रहे हैं, आका की आमद का जिक्र कर रहे हैं, अपने बेटे शीश अलैहिस्सलाम के सामने जिक्र कर रहे हैं, उनको भी बता रहे हैं कि आने वाला जमाना आएगा, रसूल खुदा दुनिया में आएंगे। अल्लाहु अकबर। जब अपने बेटे शीश अलैहिस्सलाम को वसीयत कर रहे कि बेटे सुनो, एक जमाना ऐसा आएगा कि अल्लाह का महबूब दुनिया में आएगा, तो याद रखो अगर तुम पर कभी कुछ मुसीबतें आ जाए तो नाम मोहम्मद के वसीले से दुआ करना, अल्लाह तुम्हारी परेशानियों को दूर फरमाएगा। अर्ज करते अब्बा जान क्या ये कोई खुदा के नबी हैं? फरमाते हाँ बेटे, ये अल्लाह के ऐसे महबूब हैं, इनको भेजना मकसूद था तो तुमको हमको पैदा किया गया, अगर इनको भेजना ना होता कायनात ना बनाई जाती, ना चांद सूरज बनता, ना दरिया की रवानी बनती, इनको बनाना इनको भेजना मकसूद था तो खुदा ने सारी कायनात को बना दिया, सारी कायनात को इनके लिए सजा दिया। अल्लाहु अकबर। अर्ज करते अब्बा जान क्या इनके भी उम्मतें होंगी? अर्ज करते हाँ। क्या इनकी उम्मतों का मर्तबा हमारी उम्मत से अफजल आला होगा? फरमाते बेटे, इनकी उम्मत का मर्तबा इतना अफजल आला होगा कि मुझसे एक खता इस्तेहादी हो गई तो जिक्र कुरान में आ गया, इस उम्मत के किसी गुनाह का तस्करा कुरान में ना होगा, मुझसे एक खता इस्तेहादी हुई तो मुझे जन्नत से जमीन पे भेजा गया, इस उम्मत का हाल ये होगा कि जमीन पर गुनाह करेगी और तौबा करके जन्नत में दाखिल हो जाएगी। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, जब अंबिया किराम के सामने रब ने हम गुनहगारों की अज़मतों को बयान किया, रब ने हमारे हालात बयान किए कि उम्मत मोहम्मदी ऐसी होगी, वो गुनाह करेगी तो तौबा करेगी, वो जन्नत में उस वक्त तक
कोई उम्मत ना दाखिल होगी जब तक के मुस्तफा की उम्मत ना दाखिल हो जाए। तो तमाज़त मूसा अलैहि सलाम ने अर्ज किया कि मेरे मौला, जब ये उम्मत इतनी फजीलतों की हामिल है तो मेरे करीम इसे मुझे अता कर दे, ये उम्मत मुझे अता कर दे। अल्लाहु अकबर, रब ने और फजाइल सुनाए। अर्ज करते मेरे मौला ये उम्मत मुझे अता कर दे, रब ने और फजीलतें बताई। अर्ज करते मेरे मौला ये उम्मत मुझे अता कर दे, रब ने फरमाया मूसा ये मेरी ये उम्मत जो है ये मेरे महबूब के लिए मैंने रखी है, ये मोहम्मद मुस्तफा की उम्मतें होंगी। अल्लाहु अकबर, जनाबे मूसा अलैहि सलाम जैसे जलीलु कद्र नबी अर्ज करते मेरे मौला अगर ये तेरी उम्मत, ये उम्मत तेरे मुस्तफा की अगर तू मुझे अता नहीं कर रहा तो मुझे तेरे महबूब की उम्मत में बना करके पैदा कर दे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अभी आलम अरबा है और जिक्र मुस्तफा चल रहा है, जिक्र मुस्तफा चल रहा। हर नबी अपने कौम के दरमियान ये बताता कि आने वाला जमाना आएगा, रसूल खुदा दुनिया में आएंगे, महबूब खुदा दुनिया में आएंगे। अल्लाहु अकबर, हजरत ईसा अला नबीना अलैहि सलाम और अपनी उम्मत के दरमियान वाज़ो नसीहत फरमा रहे हैं, अपनी उम्मत से कह रहे हैं, एक खुदा की तरफ बुला रहे हैं। अल्लाहु अकबर, उनकी वाज़ो नसीहत को सुनकर एक शख्स खड़ा होता है, अर्ज करता है ए अल्लाह के नबी ईसा अलैहि सलाम, तुम्हारी माँ कितनी मुकद्दस है, वो माँ कितनी मुकद्दस है कि जिसके शिकम से तुम दुनिया में आए। वो जनाब ईसा अलैहि सलाम अर्ज करते हैं, फरमाते हैं कि यकीनन मेरी माँ खुश नसीब है कि जिसके शिकम से मैं दुनिया में आया, मेरी माँ से ज्यादा खुश नसीब एक अजीम खातून दुनिया में आएगी कि जिसके शिकम से दुनिया में आने वाला आखिरी नबी बन करके आएगा, वो महबूब खुदा बन करके आएगा। अल्लाहु अकबर, हर नबी दुनिया में आए, रसूल की आमद का जिक्र करते हैं। आज लोग कहते हैं क्या मिलाद का जिक्र पहले होता था, आज लोग कहते हैं क्या पहले मिलाद बनाया जाता था। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, मिसगाइड किया जाता है। और ये कहा गया बताओ क्या कभी सहाबा ने मिलाद बनाया। अल्लाहु अकबर, सहाबा तो बहुत दूर की बात, आका अली सलातो सलाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर को रोजा रखते, एवरी मंडे हुजूर रोजा रखा करते। सहाबा ने वजह पूछी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हर पीर को रोजा रखने की वजह क्या है। आका अली सलातो सलाम ने फरमाया कि आज ही के दिन मेरे मौला ने मुझे दुनिया में भेजा, उस रब का शुक्र अदा करने के लिए मैं रोजे रखता हूं। आका अली सलातो सलाम मस्जिद नबी में तशरीफ लाए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा सहाबा इकराम बैठे हैं गिरोह, सहाबा इकराम एक ग्रुप में बैठे हैं और कुछ डिस्कस कर रहे हैं, कुछ बातें हो रही आपस में। आका अली सलातो सलाम ने पूछा मेरे सहाबियों आप इस तरीके से क्यों बैठे हो और क्या बातें कर रहे हो आपस में बैठकर। तो सहाबा ने अर्ज किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हम रब की हम्द व सना बयान कर रहे हैं, रब की पाकी बयान कर रहे हैं और रब ने आपको हमारे दरमियान भेजा, इस पर हम खुदा का शुक्र अदा कर रहे हैं। मन्ना अलैना रब्बुना बिका, हमारे रब ने हम पर आपके जरिए एहसान फरमाया, हम इसलिए रब का शुक्र अदा कर रहे हैं। हुजूर ने फरमाया क्या तुम कसम उठा सकते हो कि तुम यही बातें कर रहे थे, क्या तुम कसम उठा सकते हो कि यही बातें कर रहे थे। अर्ज करते हाँ या रसूल अल्लाह, यही बातें कर रहे थे। आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कहा बात सिर्फ इतनी है कि तुम यहां बैठकर ये बातें कर रहे थे, मैं अपने हुजरे में था तो जनाबे जिब्रील हाजिर हुए और मुझसे जनाबे जिब्रील ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप यहां बैठे हैं,
आपके सहाबा बाहर बैठकर आपकी आमद पर रब का शुक्र अदा कर रहे हैं। रब को उनकी ये अदा इतनी पसंद आई कि रब फरिश्तों के दरमियान उनके इस अमल पर फख्र फरमा रहा है, नाज फरमा रहा है। अल्लाहु अकबर, खुदा खुश हो रहा है। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, तो मैं अपनी जुबान में नहीं बल्कि ईमानियत की जुबान में यह कहूंगा, हर नबी ने आका की आमद का जिक्र सिर्फ नहीं किया, आलम अरबा में आका ने महबूब के दुनिया में भेजे जाने का सिर्फ जिक्र नहीं किया, वो सहाबा बैठकर हुजूर की आमद का जिक्र नहीं किए, बल्कि सुर अपनी ईमानियत की जुबान में यह कहूंगा कि ये तमाम अंबिया आदम अलैहिस्सलाम से लेके ईसा अलैहिस्सलाम तक और तमाम सहाबा बैठकर जो बातें कर रहे थे, हकीकत में वो मिलाद मुस्तफा मना रहे थे, वो मिलाद मना रहे थे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, रब ने अपने महबूब को वो मकाम अता किया, वो मकाम अता किया कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले अपने महबूब के नूर को बनाया। सबसे पे आज कहते हैं कि क्या किसी सहाबी ने मिलाद मनाया, क्या किसी सहाबी ने मिलाद का जिक्र किया? तो मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, एक बहुत बड़े मुफस्सिर जिन्होंने तफसीर अहमदी लिखी, अल्लामा जीवन अली रहमान, वो फरमाते हैं अपनी किताब में, एक मिलाद के वक्त जनाबे सिद्दीक अकबर ने 100 ऊंट ज़बह किए और तमाम सहाबा की ज़ियाफ़त फरमाई। और मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, क्यों ना हम मिलाद मनाएं कि हमारा नबी तो वो है जो अव्वल भी है और आखिर भी है, अव्वल भी है। आपने मुझसे पेशकश सुना, अल्लामा वकार आदमी साहब ने कहा, अशरफी साहब ने, कि हुजूर उस वक्त भी नबी थे जब हजरत आदम मिट्टी और पानी के दरमियान थे, हजरत जाबिर रदियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर के चहीते सहाबी, हजरत जाबिर ने हुजूर से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे ये बताएं कि अल्लाह ने सबसे पहले खुदा ने क्या बनाया, सबसे पहले खुदा ने क्या बनाया? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जाबिर यकीनन अल्लाह ताला ने तमाम मखलूकात से पहले तेरे नबी के नूर को खुदा ने अपने नूर से बनाया। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, कब बनाया? उस वक्त क्या मौजूद था, क्या वक्त था, कौन सा जमाना था? तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने सबसे पहले तेरे नबी के नूर को अपने नूर से बनाया, वो नूर कुदरत इलाही से जहां अल्लाह ने चाहा, जब तक चाहा वो दौरा करता रहा। उस वक्त क्या क्या था, तो हुजूर फरमाते हैं उस वक्त लौहो कलम, जन्नत और दोजख, फरिश्ते, आसमान और जमीन, सूरज और चांद, जिन्न और इंसान, ये कुछ भी ना था, सिर्फ खुदा था और उसके मुस्तफा का नूर था। हजरत जिब्रील से हुजूर ने पूछा, ए जिब्रील ये बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है? क्या पूछा? ए जिब्रील बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है? तो जनाब जिब्रील ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे एग्जैक्ट उम्र तो नहीं पता, आई कैन नॉट से यू द इयर्स दैट हाउ ओल्ड आई एम, बस इतना बता सकता हूं कि मैंने कई जमाने पहले चौथे हिजाब के पीछे मैंने देखा, एक नूर था, एक सितारा था जो हर 70,000 साल के बाद चमका करता था,
70 नहीं, कितने साल बाद? 70,000 आफ्टर एवरी 70,000 ईयर्स वो सितारा चमका करता था। अर्ज करते आका, मैंने उस सितारे को 72,000 मरतबा देखा है। I have seen that star 72,000 times. इतने साल, इतने बार मैंने देखा है। आका फरमाते हैं, ए जिब्रील, क्या उस सितारे को पहचान लोगे? अर्ज करते हैं, हाँ या रसूल अल्लाह। I have seen 72,000 times, मैंने 72,000 मरतबा देखा। तो आका ने जब अपनी पेशानी आया फरमाई तो जिब्राइल तड़प उठे और पुकारा कि खुदा की कसम यही वो सितारा है, यही वो सितारा। अर्ज करते आका, लेकिन ये सितारे को चमकने के लिए जो चमकता था 70,000 टाइम्स का, 70,000 ईयर्स का गैप क्यों रहता था, इतना फासला क्यों रहता था? तो हुजूर ने फरमाया, जिब्रील, मैं मेरे रब का सजदा करता था, मैं मेरे रब का सजदा करता था और मेरा एक सजदा इतना तवील होता था कि 70,000 साल एक सजदे में गुजर जाते। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, ये 70,000 जो आजकल हम काउंट करते ना 365 डेज का वन ईयर, ये वादा नहीं है। इसको तो हम चांद सूरज को देखकर हमने बना लिया कि दिन गुजरा, सूरज आया डूबा, चांद निकला चला गया, तो एक दिन गुजर गया। उस वक्त जो 70,000 साल बताया गया, जो जिब्रील ने 72,000 मरतबा देखा, तो उस वक्त तो न चांद था न सूरज था, कुछ न था। तो वो 70,000 साल कितना तवील था वो खुदा जाने, उसका महबूब जाने, कुछ न था। खुदा था, उसके महबूब का नूर था, रब महबूब की तारीफ करता और महबूब रब की हम्द व सना बयान करता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान, हुजूर को रब ने बहुत अजमतों का हामिल बनाया। महबूब है खुदा के, महबूब है खुदा के। रब ने इतनी नेमतें हमें दी, रब ने देने पर एहसान नहीं जताया। नहीं कहा रे मैंने तुम पर एहसान किया, नहीं कहा मौला, लेकिन जब महबूब दिया तो रब ने फरमाया, लकद मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन, हमने मोमिनों पर एहसान कर दिया कि अजमत वाले रसूल को भेज दिया। मेरे प्यारे आका अली सलातो सलाम के प्यारे दीवानों, ये रसूल की अजमत इतनी बुलंदो बाला है, ये रसूल का मर्तबा हुजूर की बार, हुजूर का मर्तबा हुजूर रब की बारगाह में, रब के हुजूर इतना बुलंदो बाला है कि अल्लाहु अकबर। आपको पता है कि पारा क़िबले अव्वल क्या है, बैतुल मुकद्दस क्या है? जवाब दें, बैतुल मुकद्दस। मैं समझता हूं कि वक्त हो गया है और थोड़ी ठंड भी लग रही है, लेकिन इश्के रसूल की हरारत हमारे अंदर गर्मी पैदा करेगी इंशाअल्लाह। इश्के रसूल ही है जो हमें लंबे कितना किलोमीटर चला करके जुलूस में नाम नाम पढ़ते हैं, नाम नारे लगा रहे हैं या खामोश भी चल रहे हैं, कुछ नारे हमने लगा दिया, झंडे हाथ में लिए और चल पड़े नबी की मोहब्बत में। ना जाने 10 किलोमीटर हम चल जाते हैं, फिर भी हमें थकन नहीं होती है। क्यों? ये दिल में इश्क रसूल है, वो मोहब्बत है रसूल की जो हमें चलने पर आमादा कर देती है। तो क़िबले अव्वल हमारा क्या है? बैतुल मुक़द्दस। पहले उस तरफ रुक करके नमाज पढ़ते थे। उस वक्त अगर जो लोग कभी उमरा की सादत अल्लाह ने अता की होगी, देखे होंगे मस्जिद क़िबलतैन में दो क़िबले बने, दो मेहराब बने, एक बैतुल मुकद्दस की तरफ, एक खाने काबा की तरफ। टोटली ऑपोजिट डायरेक्शन, 180 डिग्रीज पर है, एक तरफ बैतुल मुकद्दस और एक तरफ खाने काबा की तरफ मेहराब बना है। यहूदी ताना दिया करते हुजूर को, मुसलमानों को, कि जब तुम्हारे नबी नया दीन लेकर आए, अपना दीन लेकर आए, तो किबला भी अपना ले आते,
बैतुल मुकद्दस तो हमारा किबला है, हमारे किबले के तरफ रुख करके क्यों नमाजें अदा करते हैं? मेरे आका जोहर की नमाज पढ़ रहे हैं और दिल में ख्याल आ रहा है, काश के किबला बैतुल मुकद्दस नहीं काबा हो जाता तो यहूदियों के ताने नहीं सुनने पड़ते। आका नमाज पढ़ रहे हैं, चेहरा आसमान के तरफ उठ रहा है, नमाज शुरू है, चेहरा आसमान के तरफ है, अल्लाहु अकबर। इसी वक्त उसी आन में जनाबे जिब्रील हाजिर होते हैं और वही देते हैं, रब फरमा रहा है, कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस समा फलनवल्लियन्नका क़िबलतन तरदाहा। ऐ महबूब, आपके चेहरे को बार बार हम आसमान में उठता देख रहे हैं, जिधर रुख करो वो किबला हो जाएगा, अल्लाहु अकबर। अभी दो रकत नमाज अदा हुई थी और दो रकत बाकी थी हमारी मस्जिद में। अगर हमें नमाज का वक्त भी बदलना हो, कल ईशा की नमाज का वक्त बदलना है, आज ऐलान किया जाता है कि कल से ईशा की नमाज 9 बजे होगी, अगर नहीं किया नमाजी गरम भरम हो जाते हैं कि तुमने ऐलान क्यों नहीं किया, पहले से क्यों नहीं बता दिया, कल तुम्हें बताना चाहिए था या कम से कम मगरिब में बताना चाहिए था। अरे यहाँ नमाज का वक्त तब्दील करना है, एक दिन पहले बताना पड़ता है, और यहाँ तो किबला तब्दील करना था और यहाँ पर एक दिन पहले नहीं बताया गया। अभी दो रकात नमाज अदा हुई, आका ने दो रकात बैतुल मुकद्दस की तरफ अदा की, अब तीसरी के लिए आका ने रुख काबे की तरफ कर दिया। अब उस खुदा से पूछो, ऐ मेरे मौला नमाज तो हो जाने देता, नमाज मुकम्मल तो हो जाती, दो ही रकात तो बाकी थी, तो जवाब मिलेगा नमाज तो हो जाएगी, पहले मर्जी महबूब हो जाए, खुदा के रसूल की मर्जी पहले पूरी हो जाए, चाहते मुस्तफा पहले हो जाए। मेरे महबूब की चाहत तो यही थी कि किबला काबा हो जाए, तो मेरी मोहब्बत को गवारा नहीं कि मेरा महबूब बैतुल मुकद्दस को रुख करे। नमाज शुरू थी, दो रकात इधर अदा हुई और थर्ड रकात में, तीसरी रकात में हुजूर ने रुख कर लिया बैतुल मुकद्दस से काबे की तरफ। आका ने बैतुल मुकद्दस से काबे की तरफ रुख क्या किया? सहाबा ने ये नहीं सोचा हुजूर ये क्या कर रहे हैं, दो रकत इधर दो रकत उधर, ऐसा क्यों कर रहे हैं हुजूर, ऐसा क्यों किया आपने? नहीं, मुस्तफा ने रुख क्या फेरा, सहाबा ने भी रुख काबे की तरफ कर लिया, इसलिए कि वो सहाबी थे, वो जानते थे कि नबी जो कर दे हुक्म इलाही हुआ करता है, जो कह दे वही ये इलाही हुआ करता है। वो जानते थे कि नबी का मर्तबा तो ये है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही, नबी यूं ही कुछ नहीं कहते, वही कहते हैं जो वही ये इलाही हुआ करता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवाने, ये अजमत है मुस्तफा की, ये नबी की जिंदगी अनोखी है, कोई मिसाल नहीं मिलती। आका का चलना अनोखा बेमिसल है, आका का बैठना बेमिसल है, आका का किरदार बेमिसल है, आका की जिंदगी बेमिसल है, आका का दुनिया में आना बेमिसल है। आका के दुनिया में आने की बात, अभी हुजूर दुनिया में नहीं आए, अभी दुनिया में नहीं आए, और हुजूर का सदका तो पूरी दुनिया को बट रहा है, पूरी दुनिया को बट रहा। जनाबे यूसुफ को कुएं में ढकेला उनके भाइयों ने, धक्का दे दिया। जनाबे जिब्रील सातवें आसमान पर है, रब ने फरमाया जाओ और यूसुफ को कुएं में गिरने से पहले अपने बाजुओं में ले, तेज रफ्तारी के साथ आए उन्होंने ले। जनाब इब्राहिम को नारे नमरूद में डाला गया, कुछ ना हुआ। हजरत इस्माइल के गर्दन पे खंजर चलाई जा रही, तेज खंजर चलाया जा रहा ताकि आसानी से कट जाए, कुर्बानी हो जाए, लेकिन जनाब इस्माइल की गर्दन नहीं कट रही है, गला नहीं कट रहा, कुर्बानी नहीं हो रही। वजह क्या थी? तो मुफस्सिरीन फरमाते वजह यह थी कि वहां पे यूसुफ को इसलिए कुछ नहीं हुआ
कि नूरे मोहम्मदी यूसुफ के पेशानी में मौजूद था। जनाब इब्राहिम नारे नमरूद में उन्हें कुछ ना हुआ, नूरे मुस्तफा उनकी पेशानी में मौजूद था। जनाब इस्माइल के गर्दन पर तेज खंजर चल रहा है लेकिन उनकी गर्दन पे कुछ असर नहीं हो रहा। वजह यही उलमा फरमाते हैं, मुफस्सरीन मुहद्दिसीन बताते हैं कि जनाब इस्माइल की पेशानी पे अब तक नूरे मुस्तफा था, मुंतकिल नहीं हुआ था। अब ये जब मुंतकिल होकर के बीबी आमिना के शिकम में आया तो बीबी आमिना की हिफाजत हो रही है, उनकी परेशानियां दूर हो रही हैं। अल्लाहु अकबर। शहर मक्का के लोगों ने आकर के जनाब अब्दुल मुत्तलिब से कहा, ऐ अब्दुल मुत्तलिब, क्या तेल का कुआं तुम्हारे हाथ लग गया है? पूरी रात घर में चिराग जलता है, सारे शहर वाले देख रहे हैं कि तुम्हारे घर में रात दिया करो। अल्लाहु अकबर। आज करती बाबा जान, मैं कोई चिराग नहीं जलाती, जब से आपकी बेटी की अमानत मेरे शिकम में आई है मैं देखती हूँ कि यहाँ सूरज क्या गुरूब होता है, मेरा घर दूर से रोशन हो जाता है। अल्लाहु अकबर। लोगों ने आकर के कहा कि आज क्या तुम तो आए अब्दुल मुत्तलिब कबीले के सरदार हो, अरब का दस्तूर जानते हो, काबे के मुतवल्ली हो। अल्लाहु अकबर। ऐ अब्दुल मुत्तलिब, क्या तुम्हें नहीं पता कि बेवा औरतें इत्र नहीं लगाती हैं और तुम्हारी बहू आमिना इत्र लगाया करती है, जबकि अब्दुल्ला दुनिया से कुछ कर चुके हैं। अपनी बहू जनाब हजरत बीबी आमिना को बुलाते हैं, कहते बेटा लोग शिकायत कर रहे हैं कि आप इत्र लगाती हो। अल्लाहु अकबर। ऐसा इत्र कि जहां से गुजरती हो वो गलियां महक जाती है। अर्ज करती बाबा जान, मैं कोई इत्र भी नहीं लगाती, जब से आपके बेटे की अमानत मेरे शिकम में आई है मैंने महसूस किया कि मेरे जिस्म से खुशबू महकती है, मैं जिस रास्ते से चलती हूँ वो रास्ता मुनम हो मुअत्तर हो जाता है, और इतना ही नहीं बल्कि कड़ी धूप से गुजरती हूँ तो मैं ये देख रही हूँ कि कड़ी धूप ही क्यों ना हो बादल मेरे सर पे साया किया होता है जो मुझे धूप से बचाता है। मैं जब रास्ते से गुजरती हूँ तो मैं दरख्तों से दुरूदो सलाम की आवाज सुनती हूँ, पत्थरों से दुरूदो सलाम की आवाज सुनती हूँ, मैं जब कुएं से पानी लेने जाती हूँ मुझे झुकना भी नहीं पड़ता, मैं देखती हूँ पानी खुद ऊपर आ जाता है। हजरत उस्मान फरमाते हैं कि जनाब उस्मान इब्न अफ्फान साहब, मेरी उम्र 8 साल की थी, खसाइसुल कुबरा में हदीस मौजूद है, अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती अली रहमत व रिदवान इसे नकल फरमाया, फरमाते कि मेरी वालदा ने कहा कि जब जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो मैं उस वक्त बीबी आमिना के पास थी, मैंने देखा कि जैसे ही विलादत मुस्तफा हुई एक नूर बीबी आमिना के जिस्म से आया और पूरे घर को मुनव्वर कर दिया, और मैंने जब आसमान पर नजर डाली तो मैंने देखा कि सितारों का झुरमुट बीबी आमिना के आंगन पर आ चुका है। ऐसा लग रहा था कि उतर के आमिना के आंगन में चलाए सितारे। आका की विलादत से विलादत हुई, फरिश्तों को हुजूर ने रब ने हुक्म दिया कि महबूब को ले जाओ और पूरी दुनिया की सैर करा दो, सारी दुनिया की सैर करा दो, एक एक चप्पा चप्पा कोना कोना एक एक खिता सब जगह सैर करा दो मोहम्मद को, मेरे महबूब को, सबको ये बता दो कि अब सुल्तान लंबिया आ चुका है, अब ये बता दो कि आई नई हुकूमत सिक्का नया चलेगा, आलम ने रंग बदला सुबह शबे विलादत। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती अलैहि रहमा फरमाते हैं, ये जो आप सब बैठकर महफिल मिलाद कर रहे हैं, अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती अलैहि रहमा वो बुजुर्ग हैं कि जिनकी शख्सियत का इनकार कोई भी मकतबे फिक्र का शख्स नहीं कर सकता, नहीं करता। हाँ, हट गर्मी पर आए जब हुजूर की अजमतों का इनकार कर दे तो अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमत उनके लिए क्या है। हजरत अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमत कि वो बुजुर्ग हैं, इनके हवाले से मैं आपको बता दूं और हर कोई इनकी इस फजीलत से वाकिफ है, हर कोई, चाहे वो अशरफ अली थानवी ही क्यों ना हो,
हर मकतबे फिक्र के लोगों का ये कहना है, ये वो हस्ती है अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती अलैहि रहमा के जिनको रब ने वो मकाम अता किया है कि उन्होंने अपनी जिंदगी में एक नहीं दो नहीं 72 मर्तबा हुजूर का दीदार वो भी आलमे बेदारी में मिला है उनको, सोने में नहीं ख्वाब में नहीं बेदारी की हालत में जागते हुए दीदारे मुस्तफा हुआ है। एक मर्तबा मिस्र के थे, मिस्र से निकले रवाना हो गए, उनको पता चला बगदाद में कई हदीस है, कुछ सफर तय कर एक बुजुर्ग मिले शहाबुद्दीन नाम के, कहा जलालुद्दीन कहां जा रहे हैं? अर्ज करते हैं कि मैं जा रहा हूं शहर बगदाद। पूछा क्यों? कहा आका की हदीस है, मैं वो हासिल करने जा रहा हूं। कहा इतना दूर क्यों जा रहे हैं? वुजू करो, दो रकात नमाज पढ़ लो, मुसल्ला बिछा के, तुम्हें हदीस यहां मिल जाएगी। फरमाते बुजुर्ग ने कहा तो मैंने वुजू किया, दो रकात नमाज पढ़ी और दुआ किया कि मेरे मौला तेरे महबूब की वो हदीस मुझे दे दे। बुजुर्ग से बुजुर्ग ने कहा बैठ जाओ, तो बैठा रहा। ये देखिए बुजुर्गों की बातों को मानने का फल क्या मिलता है, अल्लाह वालों की बातों को बातों पर चलने का क्या सिला मिलता है। कहते मैं दुआ करके बैठा रहा और मैंने ये सोचा कि कोई आकर हदीस शायद मुझे देगा। कहते कोई क्या आता, मैं किसी का इंतजार कर रहा था और जब देखा तो खुद जनाबे मुस्तफा तशरीफ लाए। कहा सुयूती ये हदीस लो, तुम्हें ये हदीस चाहिए था इराक से। ये अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती ये फरमाते हैं कि मिलादे मुस्तफा की महफिल में, महफिल के लिए मिलादे मुस्तफा जिस किसी ने आका अली सलातो सलाम का मिलाद बनाया अपने घर पे, अपने मोहल्ले में, अपनी मस्जिद में मिलाद खातिमुन नबीन मनाया, आका का मिलाद मनाया, तो फरिश्ते उस घर को, उस मोहल्ले को, उस मस्जिद को घेर लेते हैं और उसमें शरीक होने वालों पर दुरूद भेजते हैं, दुरूद भेजते हैं। शाब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी, ये बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, इनका भी मर्तबा हुजूर की बारगाह में बहुत बुलंद है, बहुत बुलंद है। ये शहर मदीना में उन्होंने सुकूनत इख्तियार कर ली, इल्म हासिल किया, इल्म हदीस, इल्म फिकह, तमाम उलूम हासिल करके लोगों को तालीम देते थे शहर मदीना में रोजे रसूल के पास आए थे और इतने आशिक रसूल थे कि उनको हुजूर की बशारतें होती थी। उस जमाने में हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अकबर का दीन इलाही का फितरा बड़ी तेजी से फैल रहा था, उसने इस्लाम में, इस्लाम के शरीयत में अमेंडमेंट किया और एक अलग तरीके से दीन को पेश करना चाहा, जरूरियात इस्लाम को उसने दूर कर दिया, एक नया दीन बनाया, उसको दीन इलाही का नाम दिया। वहां पर जनाब हजरत अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी अलैहि रहमा को हुजूर की बशारत हुई, हुजूर ने फरमाया अब्दुल हक अब तुम मदीने से हिंदुस्तान चले जाओ और लोगों को हदीस की तालीम देकर मौजूदा फितने से लोगों को बचा। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी ने अर्ज किया मेरे मौला मेरे आका, मैं हिंदुस्तान में आपके बगैर, आपके रोजे के बगैर कैसे रह सकता हूं? मैं यहां जब रहता हूं तो बेचैन बेकरार होता हूं, तो आ जाता हूं आपके दर पर, आपकी जियारत कर लेता हूं, रोजे की जियारत कर लेता हूं आपके, मेरी बेकरारी दूर हो जाती है, मुझे सुकून इत्मीनान मिल जाता है आका। लेकिन अगर मैं हिंदुस्तान चला गया और बेचैन बेकरार हुआ, वहां तो आपका रोजा नहीं है, तो मैं कैसे जिंदगी गुजारूंगा? आका ने फरमाया अब्दुल हक जाओ, यहां तुम बेचैन बेकरार होते थे तो तुम मेरे रोजे की ज़ियारत करते थे, अब वहां बेचैन बेकरार होना तो आंखों को बंद करना, मेरी ज़ियारत तुम्हें हो जाएगी।
मुझे देख लेना। ये शेख अब्दुल हक मोहदी से दिल्ली फरमाते हैं कि जब अबू लहब को मीलाद का फायदा मरने के बाद हो सकता है, जो कि दुश्मन रसूल, दुश्मन इस्लाम, दुश्मन दीन था, दुश्मन खुदा था, तो एक मोमिन आका का मीलाद मनाए तो उसे फायदा क्यों नहीं होगा। हदीस उन्होंने कोट की, फरमाया हजरत इब्ने अब्बास से रिवायत है, फरमाते कि हजरत अब्बास फरमाते हैं अबू लहब के मरने के एक साल बाद मैंने उसे ख्वाब में देखा। फरमाते मैंने ख्वाब में उसे देखा, बहुत बुरे हाल में था। मैंने पूछा अबू लहब क्या हाल है तेरा, तो अबू लहब ने कहा कि मैं अगर मोहम्मद का दीन कबूल कर लेता तो सुकून में रहता, सख्त अजाब में गिरफ्तार हूं, सख्त अजाब में। लेकिन एक पीर का दिन जब आता है, पीर का दिन जब आता है तो मुझे इस शहादत की उंगली से एक रतूबत मिलती है, एक फ्लूइड मिलता है, जिसे मैं पीता हूं तो सुकून मिलता है, मेरे अजाब में तकलीफ होती कमी। वो क्यों मिलता है? इसलिए कि जब हुजूर की विलादत हुई, हुजूर की विलादत जब उसकी बांदी ने आकर कहा, सुहैबा ने, अबू लहब मुबारक हो, तेरे घर भतीजा हुआ है, तो आका की विलादत में खुश हुआ अबू लहब, उसने अपनी उंगली से इशारा किया कि जा तू आजाद हो गई आज से, रब को यह अदा इतनी पसंद आई, रब ने उसकी इस उंगली में, हर पीर को रब रतूबत अदा करता है, जिसे वो पीता है तो उसे सुकून मिलता, उसके अजाब में कमी होती। तो ए दीवानों, जब अबू लहब ने भतीजा समझकर आका की आमद पर खुशी का इजहार किया तो उसके अजाब में कमी हो रही, हम आका समझकर पूरी जिंदगी मिलाद मनाए तो क्या आका के मिलाद की बरकतें ना मिलेंगी? शाह वलीउल्लाह मोहदी से दहलवी फरमाते हैं, शाह वलीउल्लाह फरमाते हैं कि मैं खाने काबा, मैं शहर मक्का में था, मैं आका की विलादत गांव की तरफ गया जहां पे हुजूर की पैदाइश हुई। कहते मैंने देखा कि मिलाद की महफिल सजी है और उस महफिल मिलाद से अनवार तजल्लियात निकल कर आसमान की तरफ जा रहे हैं। कहते मैंने जब गौर किया तो पता चला वो फरिश्तों की कतार शामिल हो रही थी मिलाद की महफिल। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, रब ने हमको अजमत वाला नबी अता किया, रब ने हमको नबियों का सरदार अता किया और हुजूर दुनिया में तशरीफ लाए। आका की आमद का जश्न मनाना, जैसे कि मैंने कहा, कोई नई चीज नहीं, अंदाज उस वक्त जुदा था, अब अंदाज जुदा है। उस वक्त इस किस्म के जुलूस नहीं निकलते थे, आज जुलूस निकल रहे। कुछ लोग कहते हैं क्या कभी सहाबा ने किया, क्या कभी साहबा ने नहीं किया, क्या करने का हुक्म दिया? तो मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, शरीयत में किसी चीज को नाजायज और हराम कहने के लिए दलील की जरूरत जरूरी। कोई अगर आपसे कहे ना या व्हाट्सएप पे वायरल करे कि मिलादुन नबी मनाने की दलील कहां पर है, कहां से जायज है, तो आप परेशान मत हो, आप उससे ये कह दो कि तू मुझे वाजे तौर पर दलील ला के बता दे कि जिसमें नबी ने या किसी सहाबी ने यह कहा हो कि मिलाद ना मनाओ, तो ये ला के दे दे हदीस, इसमें सराहतन लिख दिया गया हो कि मिलाद नहीं मनाना चाहिए। पूरी जिंदगी में नस्लें खत्म हो जाएंगी, वो ढूंढी नहीं सकेंगे, इसलिए कि ये चीज गलत है ही नहीं। हुजूर ने अपना मिलाद मनाया रोजा रख के, सहाबा ने मिलाद मनाया जिक्र आमद मुस्तफा करके, हम मिलाद मनाते हैं जिक्र आमद मुस्तफा करके और जुलूस मिलादुन नबी करते हैं। ये एतराज करते हैं कि तुम इस दिन को ईद का दिन क्यों कहते हो, क्या ये दिन ईद का दिन है? शरीयत में सिर्फ दो ईदें हैं,
ईद उल फित्र और ईद उल अधा। तो याद रखिए, ईद दो किस्मों की है शरीयत में। ईद दो किस्मों की है, एक ईद शरई और एक ईद उर्फी। ईद शरई दो हैं, ईद उल फित्र और ईद उल अधा, और ईद उर्फी और भी है। तो उनको एक ईद, दो ईद नहीं, कई ईद रब ने अता की। जुमा का दिन हदीस में है कि ईद का दिन है, कौन सा दिन है? ईद का दिन। और जनाबे सैयदना फारूक आजम से किसी यहूदी ने पूछा कि जो आयत तुमको मिली है वो आयत अगर हमको मिलती हम उस दिन ईद का दिन मानते हमारे लिए। हजरत उमर फारूक आजम ने पूछा कौन सी आयत? काल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम। ये वो आयत है कि हुजूर पर सबसे अखीर में नाज़िल हुई, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आज के दिन दीन मुकम्मल हो गया। हजरत आदम अलैहि सलाम से दीन चला और मुकम्मल कहां हुआ? हुजूर पर मुकम्मल। अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम नेमती, आज के दिन दीन मुकम्मल हो गया। कहते अगर ये हमारे नबी पे नाजिल होती जनाब ईसा ईसा पर हम इसको ईद का दिन मानते। हजरत उमर ने कहा नादान, हमें इस आयत को भी हम जानते हैं और ये कहां नाजिल हुई वो भी जानते और ये कब नाजिल हुई हमें वो भी पता है। पूछा कहां हुई? हजरत उमर ने कहा ये अरफा के दिन नाजिल हुई और जुमा के दिन नाजिल हुई, और जुमा के दिन को हमें ईद का दिन है हमारे लिए, और जिस दिन ये आयत नाजिल हुई उस दिन को हम ईद मानते हैं, ईद मनाते हैं उस दिन को। तो जिस दिन ये आयत नाजिल हुई उस दिन को हजरत फारूक आजम ने क्या कहा? ईद का दिन। तो मेरे प्यारे आका के प्यारे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम के लिए दुआ की, अल्लाह तू आसमान से मेरी कौम के लिए दस्तरखान नाजिल फरमा, तो वो दिन ईद का हम मना लेंगे, वो दिन अगलों के लिए पिछलों के लिए ईद का हो जाएगा। तो एतवार का दिन था जब आसमान से दस्तरखान मायदा नाजिल हुआ, और आज भी ईसाई उस दिन को, आज भी ईसाई उस दिन को ईद का दिन मनाते हैं। ऐ मुसलमानों तुम्हें क्या हो गया कि आज ही नेमत आसमान से उतरी थी जनाब ईसा के जमाने में, आज भी ईसाई उस दिन को ईद मानते हैं। और वो नेमत कुबरा जिसे जनाब मुस्तफा कहा जाता है, वो जिस दिन दुनिया में तशरीफ लाए उस दिन को तुम ईद का दिन नहीं मानते? मेरे प्यारे आका अलैहि सलातु सलाम के प्यारे दीवानों, जुमा का दिन ईद का दिन है। उसकी एक वजह यह भी कि हजरत आदम अलैहि सलाम की तकलीफ है। तो जिस दिन आदम दुनिया में आए तो ईद का दिन हो सकता, तो जिस दिन जाने आदम दुनिया में आए, रूहे आदम दुनिया में आए, महबूबे खुदा दुनिया में आए, तो क्या वो दिन ईद का ना होगा? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मौलाए कायनात फरमाते हैं नेमत कुबरा में, अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी ने अपनी किताब नेमत कुबरा में लिखा है कि मौलाए कायनात शेरे खुदा ने फरमाया, जिसने मीलाद को बयान किया, बयान करने की कोशिश की, अल्लाह ताला उसे बगैर हिसाब जन्नत अता फरमाएगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, लेकिन इस मिलाद बनाने के साथ साथ हमें कोशिश करना है हम शरई हुदूद में रह के मिलाद मनाएं। खुशियां मनाने की इजाजत दी गई है लेकिन शरीयत के दायरे से बाहर रहकर नहीं। आज हम ये समझते हैं डीजे लगाकर हम खुशी का इजहार कर रहे हैं, नहीं, डीजे के जरिए हम अपनी कौम को तकलीफ दे रहे हैं, डीजे के जरिए हम अपने मजहब को बदनाम कर रहे हैं, डीजे के जरिए हम नातों के तकद्दस को पामाल कर रहे हैं। खुदारा खुदारा इन बुराइयों से खुद को दूर रखें और अपने बच्चों को दूर रखें। जुलूस में शरीक हुए तो नमाजों को कजा ना करें,
आका का मिलाद का दिन है, जब मिलाद का दिन होता है तो तोहफा दिया जाता है। हुजूर की बारगाह में क्या तोहफा दिया जाए तो हुजूर को अच्छा लगेगा, तो आका फरमाते हैं कुर्रतु आईनी फिस सलाह, नमाज में मेरी आंखों की नजर। अगर चाहते हैं कि नबी हमसे खुश रहे, हम सुन्नत और सलात की पाबंदी करें, नमाजों की पाबंदी करें। आखिर में पैगाम ये दूंगा कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए, उनकी आमद का जश्न हम मनाते हैं, उनकी आमद की खुशी मनाते हैं, लेकिन कभी ये भी तो हम सोचें कि हुजूर क्या मकसद लेकर दुनिया में तशरीफ लाए, आका की तशरीफ आवरी का मकसद क्या था, आखिर आका क्या मकसद लेकर दुनिया में आए। आका अलैहि सलातो वसलाम इरशाद फरमाते हैं कि मैं दुनिया में इसलिए आया ताकि मजामीन को खत्म करूं, ताकि म्यूजिक को खत्म कर दूं। कितने अफसोस की बात है कि नबी जिस चीज को खत्म करने के लिए दुनिया में तशरीफ लाए, आज उनके नाम पर मर मिटने का जज्बा रखने वाले, उनकी मोहब्बत का नारा लगाने वाले आज उसी चीज को फरोग देते नजर आ रहे हैं। है कोई मोबाइल जो नाच गानों से खाली हो? है कोई घर जो नाच गानों से पाक हो? है कोई नौजवान जो बुराइयों से अपने आप को बचाए? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, यहूद और नसारा पूरी कोशिश कर रहे बातिल कुव्वतें कि इनके नबी की सुन्नत हया भी है, ईमान का हिस्सा हया है। इनके नबी म्यूजिक खत्म करने आए, म्यूजिक को इनके अंदर रचा बसा दो, म्यूजिक को इनकी जिंदगी का हिस्सा बना दो। और ऐसे ऐसे एप्लीकेशन आज आ चुके हैं मार्केट में, ऐसे ऐसे एप्लीकेशन के जिसके जरिए नाच गानों के भी करीब हो रहा नौजवान, बेहया भी हो रहा। टिकटॉक, म्यूजिकली, ऐसे तमाम एप्लीकेशन हैरत की बात है, ताज्जुब की बात है, खून के आंसू बहते जब देखो कोई कौम की जवान बच्ची उस एप्लीकेशन पे बुर्का पहनकर गाने गाती नजर आ रही, नाचती नजर आ रही। एक नौजवान लड़का जोक्स क्रिएट करके हंसाने के लिए वीडियो बनाकर अपलोड कर रहा। अरे ये कौम नाच गानों के लिए वजूद में नहीं आई, दूसरों के मसखरे बनाने के लिए नहीं आई, दूसरों के टाइम पास के लिए नहीं आई, ये कौम तो दूसरों की भलाई के लिए आई है, ये कौम हुजूर की खिदमत, दीन की खिदमत के लिए आई है। ऐ नौजवानों क्या हो गया? आका फरमाते हैं कि अगर किसी ने महज दूसरों को हंसाने के लिए, खुश करने के लिए अगर झूठ कहा, जो आज लेटेस्ट एप्लीकेशंस पे जोक्स क्रिएट करके वीडियो बना के हम उसे पोस्ट करते हैं कि लोग देखेंगे, हंसेंगे, लाइक्स मिलेगा हमें, आका फरमाते किसी ने अगर किसी को खुश करने के लिए झूठ कहा, जस्ट टू अम्यूज अदर्स, हंसाने के लिए, आका फरमाते उसका ठिकाना वैल है, वैल वैल जहन्नम की वादी। हया के बेकर बन, अपनी बातों में हया लेकर, अपने लिबास में हया लेकर, अपने किरदार में हया लेकर, जिंदगी चंद लम्हों की है, क्या पता कब जिस्म से सांसों का रिश्ता टूटे, सुबह का सूरज देखने ना मिले, खुदा रा इससे पहले कि मौत अपनी आगोश में ले और हम तौबा ना कर सके। इन तमाम बेहयाइयों से तौबा करें, ऐसे एप्लीकेशंस को आप खुद भी ना यूज करें। हम ये सोचते हैं कि हमने इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे अपलोड कर दिया, आप क्या लाइक्स मिलेंगी, क्या खुदा के अजाम का डर नहीं है? क्यों अपने गुनाहों पर लोगों को गवाह बनाते हैं? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी यही पैगाम देना चाहती है, ऐ नौजवानों तुम अपनी जवानियों को गुनाहों में खर्च ना करो, हुजूर की मोहब्बत में सर्व करो।
हुजूर की उल्फत के गीत गाओ, आका की मोहब्बत के गीत गाओ। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरवी हम आका फरमाते बुइस्तु मुअल्लिमा, मैं मुअल्लिम बन के दुनिया में आया। तो तालीम की जिंदगी में भी गामजम रहें, अपने कदमों को जमा के रखें, दुनियावी और दीनी दोनों तालीम हासिल करें ताकि कोई हमें बहका ना सके, कोई हमारे ईमान को लूट ना सके। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये मिलाद मुस्तफ़ा के मौके पर पता नहीं यहाँ होता कि नहीं होता, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुंबई से आया हूँ। हमारे मुंबई में सुन्नी दावत इस्लाम की मुख्तलिफ ब्रांचेस हैं, जहाँ पर आज के दिन सुबह के रोज़ जा कर के मोस्ट ऑफ द हॉस्पिटल्स में जा कर के पेशेंट्स को फ्रूट्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, चैरिटी की जाती है, ओल्ड एज होम में जाके दिया जाता है। और जो है हमारी स्कूल जो चलती है अलबरकात कुरला में, जो सुन्नी दावत इस्लामी के मैनेजमेंट में चलती है, तो वहाँ भी बच्चे चैरिटी करते हैं, अपने तरफ से फ्रूट्स वगैरह लाते हैं और बच्चे खुद जाकर के ऑर्फनेज में और हॉस्पिटल्स में देकर आते हैं। तो मेरी गुजारिश है कि प्रोडक्टिव काम हम भी करें जुलूस के साथ साथ और मिलाद मुस्तफ़ा की महफिल के साथ साथ। ये सारे काम आप करते भी होंगे शायद, लेकिन और करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सबको हुजूर की सच्ची पक्की मोहब्बत में जीने मरने की तौफीक अता फरमाए। और याद रखिए कि हुजूर की आशिक बन के जिंदगी गुजारे। ये आका का मिलाद सिर्फ आज नहीं, कल नहीं, इमाम अहमद रजा ने दर्ज दिया आला हजरत हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश से मौला की धूम, मिसले पारस नज्द के किले गिरा के जाएंगे। खाक हो जाए अदू जलकर मगर हम तो रजा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे और सदाएं दुरूदों की आती रहेंगी, जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा। खुदा अहले सुन्नत को आबाद रखे, मोहम्मद का मिलाद होता रहेगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुस्तफा जाने रहमत मिला, कौन सलाम शमाए बज़्मे हिदायत मिला, कौन सलाम मुस्तफा जाने रहमत मिला, कौन सलाम शमाए बज़्मे हिदायत मिला, कौन सलाम जी सुहानी घड़ी चमकाते बाका चांद उस दिल अफरोज़े सपेला, कौन सलाम मुस्तफा जाने रहमत पेला, कौन सलाम शमाए बज़्मे सदके जितने हाजिर हैं मेरे मौला और जो शरीक हुए, जो नहीं शरीक हो पाए मेरे मौला, सबको तेरे मिलाद का सदका, तेरे महबूब की मिलाद का सदका अता फरमा। मेरे मौला सबको तेरे महबूब की मिलाद के सदके सबको दुनिया और आखिरत की कामयाबी और कामरानी अता फरमा, दुनिया और आखिरत के खजाने अता फरमा। मेरे मौला जो हाजिर हैं, जो नहीं हाजिर हो सके, जो चले गए मेरे मौला,
जितने हाजिर हुए सबको मेरे मौला इस अमल का बदला तो अपने शान निशान अता फरमा। मेरे करीब मिलादे पाक के सदके तेरे महबूब दुनिया में आए तो दुनिया में अमन फैला मेरे मौला, कि तेरे महबूब की मिलाद के सदके पूरी दुनिया में मेरे मौला अमन अता फरमा। मेरे मौला दुनिया भर के मुसलमानों की जान माल ईमान इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा। हमारे मुल्क हिंदुस्तान को अमन शांति का गहवारा बना, फितन और फसादात से महफूज फरमा। मेरे मौला हम सबको हया का बेहतर बना, हम सब को तेरे महबूब का सच्चा पक्का आशिक बना। जब तक दुनिया में रख ईमान पर कायम रख, मौत अता फरमा तो मिलाद के सदके मेरे मौला ईमान पर खात्मा और महबूब के कदमों में मौत अता फरमा। मेरे मौला मदीने में दो गज जमीन अता फरमा। तमाम दुआओं को तेरे हबीब के सदके कबूल फरमा। हमारे माँ बाप पर रहम फरमा, करम फरमा, उनकी मगफिरत फरमा। जिस तरीके से इस जुलूस को और इस इनेकात को महफिल मिलाद में इनेकात किया कमेटी ने, मेरे मोटा मेरे मौला मेरे करीब जिस किसी ने इसमें हिस्सा लिया, दामे दिरमे कदमे सुखने और इसके बानी मेरे मौला तेरे हबीब के सदके तू अपने अच्छों के सदके उसका बदला तो मेरे मौला अपने शान शाह फरमा। और जनाब मौला जनाब कबूल इस्लाम साहब जिन्होंने इसका इनेकात किया मेरे मौला उनको अपने जवाय रहमत में जगह अता फरमा, मिलाद का सदका अता फरमा। मेरे मौला मिलाद के सदके उनके दर्जात को बुलंद फरमा, उनके कब्र में अनवारत तजल्लिया की बारिश अता फरमा। मेरे मौला हम सबको मरते दम तक मिलाद का रहमाना बना। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही मुहम्मदी व आलिही व सहाबी अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर रहीम।